8758, the lights are on. And please move this way as much as possible. We have people sitting there everywhere and outside. So if you move that, you can create one or two people's room, that'd be appreciated. Please don't leave any room in front of you. Get close as much as possible and move that side because nobody can get walk to that side. All the youth, I request to please move on that side. Cover all the rooms you can get. Bismillah. Thank you. بارے دیگر وہ آواز بلند صلوات بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني أشر عجل اللهم له الفرج ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ورب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي بيتا عندك في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين یہ آخری دو مجالس عاشورے کی مجلس سے پہلے اور کل رات کو میرا ایک وعدہ ان مومنین کرام سے جو 12:30 تک میرے ساتھ یہاں پہ موجود تھے اب یہ دو مجالس ہیں موضوع بھی اسی میں مکمل کرنا ہے آج کی مجلس ایک ایسی مجلس کہ کل کا دن ورکنگ ڈے تو بہت زیادہ میں آپ کا وقت بھی نہیں لے سکتا اور یہ وعدہ بھی تو جتنے بھی میرے پاس ریمیننگ سوالات تھے ان کو میں نے دو حصوں میں تقسیم کر دیا کچھ آج اور کچھ کل یہ وضاحت میں ابھی سے کر دوں کہ وہ سارے سوالات کے جو یا تو بہت زیادہ ریپیٹ ہونے والے ہیں حلال و حرام گوشت سے ریلیٹڈ سارے سوال میں نے چھوڑ دیے یا جس کے اندر اتنا ڈیٹیل جواب چاہیے کہ شارٹ کا جواب غلط فہمی پیدا کر سکتا اسے بھی میں نے چھوڑ دیا جناب قاسم کی شادی ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی مہندی کیوں اٹھائی جاتی ہے لاشا قاسم پامال ہوا کہ پامال نہیں ہوا امام حسین و جناب عباس نے ایک ساتھ جہاد کیا یا جناب عباس الگ امام حسین الگ فاطمہ سورا نام کی کوئی بیٹی تھی کہ نہیں تھی اور اس قسم کے اتنے سارے سوال جس کے حوالے سے ایک جملہ تو میں ضرور عرض کروں گا کیونکہ یہ سوال و جواب کا مسئلہ نہیں یہ مجالس کا عنوان ہے تو صرف ایک جملہ وہ یہ ہے کہ واجبات و حرام جو اسلام میں عقیدے کے بعد سب سے زیادہ اسٹرانگ قسم کی دلیل چاہتا کسی بھی چیز کو جب واجب کیا جاتا یا کسی بھی چیز کو جب حرام قرار دیا جاتا اس کی دلیل یا اس کا پروف قرآن و حدیث سے بہت اسٹرانگ طریقے سے ہونا چاہیے اس کے باوجود ہم بڑے سے بڑے مرجع کی واجب و حرام کی ریسرچ کو بھی ایک فائنل ورڈکٹ نہیں سمجھتے کہ بھائی اتنے بڑے مرجع علامہ ہلی نے یہ بات کہہ دی شیخ طوسی نے یہ بات کہہ دی مقدس اردبیلی جو امام زمانہ سے ریگولر ملاقات کرتے ہیں انہوں نے یہ بات کہہ دی اور میں یہ تاریخ کے وہ نام لے رہا ہوں
जिनके हवाले से कंट्रोवर्सी नहीं है, आज के महाराजे के नाम लूंगा तो शायद आधा मजमा अगर माने तो आधा मजमा न माने। ये इतने अजीम अजीम आलिम और महाराजे सारी जिंदगी रिसर्च करके वाजिब और हराम जैसे में एक नजरिया देते हैं, वो गलत हो सकता है। बात के महाराजे उससे इख्तलाफ भी करते हैं और फतवा बदल भी जाता। तो तारीख के मसले पर किसी एक आलिम के रिसर्च पर इतना रिलाई करना कि यह कह दिया जाए कि उन्होंने इस किताब में यह लिख दिया है और कहा है कि ऐसा हुआ और ऐसा नहीं हुआ, तो गोया अब इसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, यह खुद उन आलिम पर जुल्म है जिन्होंने हमेशा ये चीज प्रमोट की कि इश्तिहाद का दरवाजा खुला हुआ, ये मेरी रिसर्च है, इसके बाद भी इस पर रिसर्च हो सकती है। तारीख इतनी स्ट्रांग हदीसों से साबित नहीं है जिस स्ट्रांग हदीस से वाजिब या हराम साबित। अब हराम में आपको मालूम कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो एक फतवे में हराम है और दूसरे फतवे में वो हराम नहीं है, कुछ ऐसी चीजें हैं जो एक फतवे में वाजिब है और दूसरे फतवे में वाजिब नहीं। ये खुद शायद मैं एक नई कंट्रोवर्सी का दरवाजा खोल रहा हूं, लेकिन ये तो ऑलरेडी खुला हुआ दरवाजा है, मैं तो खाली आपको दिखा रहा हूं। और इसके अंदर तारीख शिया के जितने मराजे मर्जे कहते ही उसे है जिसको वाजिब और हराम में रिसर्च करना, उनके नजरियात से बाद वालों ने इख्तलाफ किया और पूरे रिस्पेक्ट के साथ इख्तलाफ किया। अब आयतुल्लाह खामेनाई से ज्यादा इमाम खुमैनी को कौन समझेगा, लेकिन मसाइल फिक्र में कितनी जगह पर रहबर आयतुल्लाह खामेनाई ने अपने उस्ताद के फतवे से इख्तलाफ किया। तो शहर के अंदर जो बड़ा शहर है, आप रमजान के रोजे रख ही इसलिए पाते, इमाम खुमैनी के फतवे में तो मुमकिन भी नहीं था। अब आयतुल्लाह सिस्तानी जो आगा कोई के करीब तरीन शागिर थे, पूरे एहतराम के बावजूद कितनी जगहों पे इख्तलाफ किया। तो तारीख में हिस्ट्री में ये कह देना कि फला आलिम ने किताब में ये लिख दिया है ऐसा ही हुआ था, अब ये मेंबर से ऐसा क्यों पढ़ा जा रहा, ये इश्तिहाद के दरवाजे को दोबारा बंद करने की दूसरे एंगल से कोशिश। एक तो वो कोशिश कि जी हम मरजियत को मानते ही नहीं, और एक ये कोशिश के मानते हैं लेकिन किसी मर्जी को हम रिसर्च का इख्तियार नहीं दे रहे, तो क्या मानते। वही बात हो गई जो दोनों ने की, एक ने दुश्मन बनकर की, एक ने नादान दोस्त बनकर। और तारीख के मसाइल यहां तो हमेशा इख्तलाफ की गुंजाइश रहती, तो होता यह है कि जो इतने सारे ये मसाले आ गए जिसमें यह भी याद दिला दूं कि जी उम्मे लैला तो करबला में थी ही नहीं और आपने इतने मसाइल पढ़ दी, तो इस किस्म का। अच्छा, ये मजलिस का उनवान है, ये मैं समझिए कि कल रात के वादे को अभी मैं पूरा नहीं कर रहा हूं, तो इस हवाले से ये याद भी दिलाना था कि मर्जियत तक को हम हर पे आखिर नहीं समझते हैं, बात के मर्जी के लिए रिसर्च का दरवाजा खोला, तो किसी गैर मर्जी के बारे में ये नजरिया कायम करना कि उसने खुला किताब में ये लिख दिया है तो बस अब यही है, इससे हट के कुछ नहीं। ये तशय्यों पर भी जुल्म है, ये इश्तिहाद पे भी जुल्म है, ये मर्जियत पे भी जुल्म है, ये उस आलिम शहीद पर भी जुल्म है। ये तो इससे रिलेटेड जितने सवाल थे वो सब तो मैंने छोड़ दिए, बहुत मुख्तसर। ये सवाल भी मजलिस का उनवान ज्यादा है, मसाइल का कम, और इसका भी मैं जवाब नहीं दे रहा, लेकिन चूंकि इसमें कल रात को मेरी आई साइट का इम्तिहान हो गया था, तो जब मैं उसमें कामयाब हो गया रात घर जाकर, तो मैं खाली पढ़ रहा हूं। और ये बहुत पुराना एक एतराज है कि खुम्स के जरिए सादात कराम के लिए तो इस्लाम ने मदद का जरिया बनाया, गैर सैयद बेचारे कहां जाए, खुम्स का दूसरा हिस्सा ही कम अज कम इनको दिलवा दिया जाए, वो तो उलमा अपने प्रोजेक्ट में लगा देते हैं और अपनी किताबों में लगा देते हैं और अपने अपने इमामबाड़ों में लगा देते हैं। तो खुलासा यही है कि गैर सैयद, देखिए पूरा सिस्टम इस्लाम का, जकात को रखा गैर सैयद के लिए, खुम्स के आधे हिस्से को रखा सैयद के लिए, आधे हिस्से को रखा तबलीग के लिए, ये सारी चीजों की एक वक्त में जरूरत होती। लेकिन इसके बाद इस पर बहुत लंबी बात हो जाएगी, इसलिए मैं इस बहस में पढ़ नहीं रहा हूं। बहरहाल मसला शरी यही कि सह में सादात सैयद को दिया जाएगा, वो भी अपनी मर्जी से आप नहीं दे सकते, जो कल रात को तफसील आ गई।
ये सवाल क्योंकि नमाज का है और जुहूर इमाम जमाना में नमाज की तैयारी एक बहुत अहम चीज कि आज तक हम गलत फहमी की बिना पे जो आहिस्ता वाली नमाजें वो बिल्कुल आहिस्ता पढ़ते थे यानी अपने होंठ भी नहीं हिलाते थे, एक तरह से जिसे कहते हैं दिल ही दिल में पढ़ना। अब पता चला कि नहीं, दिल ही दिल में पढ़ी जाने वाली नमाज नमाज नहीं है, आहिस्ता और जोर आवाज कितनी हो उस पर डिपेंड है, लेकिन बहरहाल आहिस्ता वाली नमाज में भी जबान को हरकत देना। हमारी 16 साल की नमाजों का क्या हुआ, मुख्तसर जवाब वो नमाजें सही। और जरा सी तफसीली बात, नमाज के जो वाजिब रुकनी उसके अंदर आप भूले से गलती करें, जानबूझ के गलती करें, मसाला ना बताओ नमाजें गलत। किसी बेचारे को पता ही नहीं कि नमाज में रुकू भी होता है, वो अलम के बाद सीधा सिजदे में चला जाता, चाहे वो कितना ही बेचारा और मजलूम क्यों ना हो, उसकी नमाजें गलत है, उसको दोबारा पढ़ना, क्योंकि रुकू वाजिब रुकनी। और वाजिब गैर रुकनी में अगर आपको इत्मीनान था कि मसाला ऐसे ही, और बाद में पता चला कि गलत इत्मीनान था, तो नमाजें बिल्कुल सही। और कैरत वाजिब गैर रुकनी है यानी अलहमद और सूरा, कि आपको अगर इत्मीनान था कि जैसा मैं पढ़ रहा हूं वो सही, बाद में पता चला कि नहीं ये गलत इत्मीनान था, लेकिन चूंकि वाजिब गैर रुकनी है कोई बात नहीं। बहुत बहुत मैं मुख्तसर ताकि आपका वक्त भी जाए ना हो। और जिनका सवाल, क्या नॉन मुस्लिम जन्नत में जाएंगे, बहरहाल ये तो परवरदिगार आलम पर मुनहसर है, लेकिन रिवायतों में यही है कि जो आजकल के नॉन मुस्लिम है इनके लिए आराफ है, जन्नत सिर्फ साहिब ईमान के लिए, और जहन्नम है अबू जहल और अबू लहब की कैटेगरीज के नॉन मुस्लिम और दुश्मनाने अहले बैत के लिए, तो कानूनी एतबार से नहीं। फिर इसके बाद दो रिवायतें भी हमारे पास है, अलबत्ता बहुत ही कमजोर रिवायतें, कि नौशेरवान जहन्नम में होगा, अजाब जहन्नम असर नहीं करेगा क्योंकि आदिल था और अल्लाह को आदिल इतना पसंद। हाथों में ताई जहन्नम में होगा लेकिन अजाब उस पर असर नहीं करेगा इसलिए कि वो सखी था, और सखावत के बहुत सारे बेनिफिट हैं जिनमें एक बेनिफिट ये भी। तो अब ये वो रिवायतें भी बता रही कि दो ऐसे काफिर हैं, ये लफ्ज जो मैं लफ्ज कह रहा हूं इसको ना पकड़िएगा, कि दो ऐसे काफिर हैं कि अल्लाह चाहता है कि ये जहन्नम में ना जाए, लेकिन जो एक कानून बना दिया लन तजद लिसुन्नतिल्लाह तब्दीला, जहन्नम में भेजना ही पड़ा। नऊज़ु बिल्लाह, मैं अल्लाह को मजबूर नहीं कह रहा हूं, लेकिन अल्लाह खुद भी अपने कवानीन की पाबंदी करता। तो ये दो मिसालें भी ये बताने को काफी कि नहीं नहीं जाएगा। देखिए बस बस ये आखिरी आधे सवाल कल के हैं, लेकिन वो इससे भी कम है। हाँ ये मैं बता दूं कि जैसे इसी पर्चे पे लिखा था कि जनाब कासिम की मेहंदी क्यों निकाली जाती है जब करबला में शादी नहीं होती, तो शुरू में मैंने बता दिया कि इन मौजूदात पर बहस का कोई फायदा नहीं है, तारीख में दोनों किस्म की रिवायतें और मराजे भी दो नजरियात वाले गुजरे हैं, इसलिए यह नहीं कहा जा सकता कि चीज हतमन ऐसी ही। अच्छा, अगर शौहर पे कर्जा, क्योंकि ये अब मेरी मजलिस का उनवान बनने वाले हैं ये दो सवाल, इसलिए मैं इनको ये नहीं समझ रहा हूं कि मैं उस मजमे का वक्त जाय कर रहा हूं जिसको सवाल जवाब से कोई दिलचस्पी नहीं, या है मगर वाजिबात और हराम के मसले से दिलचस्पी नहीं। ये दो सवाल एक साथ पढ़ सकता, एक साथ मैं पढ़ दूं, क्या मैं अपने फादर इन लॉ की कजा नमाजें पढ़ सकती हूं, क्योंकि मेरे हस्बैंड बहुत बिजी हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो अपने बाप की नमाज पढ़े, तो मैं चाहती हूं कि उनकी हेल्प करूं, लेकिन मसला ये है कि मेरी अपनी भी कजा नमाजें, तो कब पढ़ूं मैं अपने फादर इन लॉ की नमाजें। अब ये है कि बीवी किस तरह से शौहर की मददगार बने, जो हमारा उन्वान कल से शुरू हुआ था और थोड़ी सी बात इसमें आएगी। तो सवाल का मुख्तसर जवाब कि जी हां, हर मोमिन को इख्तियार है कि वो दूसरे मोमिन की नमाज पढ़ सकता है जो मर चुका हो, मरहूम की नमाज पढ़ने के लिए उसके वारिसों से पूछना जरूरी नहीं, बल्कि अगर उसके वारिस नाराज कि आप हमारे बाप के दुश्मन थे, हमें यह बर्दाश्त नहीं है कि आप हमारे बाप के लिए कोई नमाज पढ़ के दें, तब भी आपको इख्तियार। यहां पे गलत फहमी खातून को सिर्फ एक जुमले से हो रही होगी, और वो ये है कि बाप की कजा नमाज बड़े बेटे पर है, तो मैं तो बहू नहीं, बाप की कजा नमाज बड़े बेटे पे पढ़ना वाजिब नहीं,
बाप की कजा नमाजें अदा करवाना वाजिब, चाहे खुद पढ़े, पैसे दे के किसी से पढ़वाए, वॉलेंटियर ही कोई पढ़ दे, तो ये नहीं है कि खुद पढ़ना वाजिब। इनको गलतफहमी शायद इससे हो, तो चूंकि खुद पढ़ना वाजिब नहीं है इसलिए आप भी पढ़ दे तो ये बहुत अच्छी मदद है जो आप अपने शौहर की करेंगी। और काश हर भी अपने शौहर की इसी तरह की मदद करे। अब एक सवाल यह है कि मेरे ऊपर तू खुद अपनी कजा नमाजें, तो चूंकि नमाज अपनी नमाज फौरन पढ़ना वाजिब नहीं, आदमी सारी जिंदगी पढ़ सकता, इस एतबार से मिला मिला के पढ़िए, कुछ उनकी कुछ अपनी, अपनी पूरा डिले भी ना करे, लेकिन फादर इला की नमाज भी ना छोड़े, इसलिए कि अगर वो इंतकाल कर गए हैं वो इस वक्त कब्र में मरहला आजाद से खुदा न करे न गुजर रहे, तो उनकी फौरी मदद करना, लेकिन अपनी नमाजें भी तो एक दिन उनकी एक दिन अपनी, या एक नमाज उनकी एक नमाज अपनी, बस बस। अब ये आखिरी सवाल भी आप देखिए, वही मेरा उनवान, अगर शौहर पे कर्जा हो और बीवी जॉब करके जॉब करे तो साल के आखिर में वो खुमस देगी अपनी सेविंग पर, या ये कि उसके लिए बेहतर यह है कि वो अपने शौहर का कर्जा उतारने में मदद करे। वाकई गर्मी है कि हमें लग रही है कि आप अच्छा जी अब देखें इसके बाद क्या होता है। ये मैंने इसलिए कहा कि मैं तो खैर गर्मी का आदी हूं, बर्दाश्त कर लेता हूं, आपकी बेचैनी मैंने देखी तो अब मैं फैसला नहीं कर पा रहा था कि ये जो ड्राई बातें छिड़ गई ये उसकी वजह से बेचैनी है या ये कि ये गर्मी की वजह से। गर्मी का तो हल निकला, अगर अभी भी आप बेचैन रहे तो इसका मकसद ये कि कल मुझे ये 5 मिनट भी आपके नहीं लेना चाहिए। मैंने 5 मिनट से ज्यादा नहीं लिए इन सवालात में, वो तो तारीख का मसला तो मजलिस का उनवान होता है कि करबला के वाकयात को नऊज़ु बिल्लाह इस अंदाज से आजकल एनालिसिस करने की कोई जरूरत है। तो आइए असल सवाल ये, खुम्स और कर्जे दो अलग चीज। हज का ये मसला है कि अगर आप पर कर्जा है तो पहले कर्जा दीजिए फिर हज पे जाइए, और या ये कि जिसको कर्जा है उससे इजाजत ले, मगर आगा सिस्तानी इसमें इजाजत को भी नहीं मानते, कहते अगर वो इजाजत भी दे दे तब भी कर्जे वाला आदमी हज पे जा तो सकता है, वो उसका वाजिब हज नहीं होगा, लेकिन हज किया था। खुमस में ऐसा नहीं, आप पर आपके शौहर पे कर्जा है, जो डेट ऑफ खुमस आपकी आ गई उस तारीख को जो पैसे आपके पास सिर्फ $100 हाथ में, 10,000 का कर्जा, सेविंग तो कुछ भी नहीं है कर्जे के मुकाबले में, लेकिन इसका खुम्स आपको देना पड़ेगा। सिर्फ एक तरीका है कि डेट ऑफ खुम्स से एक दिन पहले तक आपको इजाजत है कि आप अपनी सारी सेविंग कर्जे में जाके दे, यानी डेट ऑफ खुम्स को कुछ भी नहीं बचा, इसकी इजाजत। दूसरे अल्फाज में जानबूझकर खुम्स बचाने के लिए भी, कि भाई अगर कल तक हमने ये पैसे रखे तो इसका खुम्स हो जाएगा, $5,000 हमने सेविंग की, 1,000 निकल जाएगा, आज जाके किसी ऐसे काम में खर्च कर दो कि वो हमारा एक काम भी हो जाए और खुम्स भी ना हो, आपने जाके कर्जे में दे दिया, चाहे अपना कर्जा चाहे शौहर का। तो खुलासा ये निकला कि ये च्वाइस बीवी का है, उसकी मर्जी, खुम्स देना चाहे और डेट ऑफ खुम्स आ गई, अब कर्जे में अदायगी नहीं कर सकती है, खुम्स निकाल, एक दिन पहले तक वो चाहे तो अपने शौहर के कर्जे में यह रकम दे दे, फिर खुम्स उसका माफ हो जाएगा। इसलिए नहीं, शौहर को रकम दी इसलिए कि अब इसके पास कुछ है ही नहीं, ये जीरो पे पहुंच गई। अब इसमें सिर्फ एक मसाला आ सकता, बात फैलेगी, इसमें मसाला बयान नहीं कर रहा कि हां खुमस से बचने के लिए अगर एक दिन पहले भी आप खर्च कर दें तो जायज है, शर्त यह है कि वो वैलिड खर्चा हो, जायज खर्चा हो। तो ये जायज खर्चा है किसी के कर्जे में रकम अदा करना, ये जायज खर्चा है। बहरहाल बीवियां हो तो ऐसी कि एक बीवी को अपने शौहर की नमाजों की फिक्र हो रही, एक बीवी को अपने शौहर के कर्जों की फिक्र हो रही, और यही कुरान करीम की उस आयत का तर्जमा है जो मैंने कल भी तिलावत की और आज भी, लेकिन मैं फिलहाल तर्जमा नहीं कर रहा, इसी जुमले को आगे बढ़ाना चाहता हूं, उससे पहले रुक कर
कल तकरीबन पूरी रात मुझे जागना पड़ा। एक तो मसला आपके क्लॉक का था कि मेरा बॉडी क्लॉक और कनाडा का क्लॉक एक घंटे का फर्क है, पता नहीं चल पा रहा था। नमाजों के हवाले से कंफ्यूजन, सोने और जागने के हवाले से। और इतना तो आप हजरात को मालूम है कि क्लॉक चेंज तकरीबन सारे वेस्टर्न कंट्रीज में, तो मेरे मुल्क में भी इस वक्त क्लॉक चेंज हुआ, लेकिन हमारे यहां एक घंटा वो फॉरवर्ड हो गए, 2 बजे आपके यहां 1 बजा, हमारे यहां 3 बजे। तो ये गोया मेरे लिए तो 2 घंटे की मुसीबत, रात भर जागा। मगर इस जागने में 1 बजा कल का एक सवाल भी था। इस सवाल का मतलब मैं नहीं समझ पाया अब तक कि इसका मतलब मैंने 8 दिन या तो कुछ नहीं पढ़ा और या फिर मैं अपनी बात समझा नहीं पा रहा हूं मजमे की। सवाल यह है कि मौलाना इन मजालिस में आप कुछ इमाम जमाना पर पढ़े, थोड़ा बहुत इमाम के हालात, कुछ उनकी निशानियां, कुछ दाइश का मसला कुछ तो बयान करें। ये पहली मजलिस और दूसरी मजलिस के बाद सवाल नहीं आया। जो कल रात इतने सारे लोग बैठे थे, खासी बड़ी तादाद थी, वो गवाह हैं इस सवाल के। तो 8 दिन यकीनन मैं पूरा इस मौजू पे नहीं रहा, तो उन्होंने भी कहा कि नहीं कुछ। तो क्या मैंने कुछ भी नहीं पढ़ा या जो कुछ मैं पढ़ा वो मैं समझा नहीं पाया? मेरा अल्फाज, मेरा अंदाज, ये एहसान भट्ट साहब के लिए ऐलान है कि वो मुझसे कहते जी अब आइंदा का वादा करें, जब मैं अपना पैगाम आप तक पहुंचा ही नहीं पा रहा हूं। तो मैं जरा इस मामले में काफी परेशान रहा, लेकिन वो परेशानी अपनी जगह पर। सिर्फ उस हवाले से मुझे एक बात करना, इस सवाल के हवाले से, जो सवाल नमाज और रोजे और खुमस का नहीं। खुद मेरा ये अंदाजे बयान बहुत गलत, इसमें थोड़ी सी हकारत झलक रही है नऊज़ु बिल्लाह, कि जैसे मैं इन अहम तरीन वाजिबात को वो अहमियत नहीं दे रहा हूं, लेकिन ये मेरी नीयत नहीं। ये नमाज और रोजे का नहीं है, ये सवाल इमाम जमाना का है जो हमारा मौजू चल रहा। तो इस हवाले से जो मुझे आखिरी 2 बातें बयान करना थी, तो एक बात तो आएगी अपने वक्त पर 11 मुहर्रम की मजलिस, एक बात मैं अभी बयान कर दूं अपना वो मौजू रोक कर जो कल की मजलिस के आखिर में पहुंचा, कि दज्जाल और औरतें, उसको रोक कर ये एक बात बयान करूं, फिर इसी से रब्त मिलेगा। और वो ये है कि आजकल हमारे यूथ में खास तौर पर एक शौक बहुत पैदा हुआ है, ये सबका शौक, बुजुर्ग भी हत्ता औरतें भी बहुत तवज्जो से सुनती हैं और शौक से सुनती हैं आखिरी जमाने के हालात और जुहूर ईमान की निशानियां। अगर के जुहूर के बाद के हालात में लोगों को इतना इंटरेस्ट नहीं, जो ज्यादा अहम उनवान, लेकिन खैर, अब ये जो इतना ज्यादा इंटरेस्ट शो किया जाता, जिसका खुलासा फिर ये निकलता कि जो निशानियां बताई जाएं या इमाम के जो हालात बताए जाएं, हर शख्स उसे करंट जो इस वक्त सिचुएशन चल रही है उससे टैली करता, कोशिश करता है कि उन तमाम निशानियों को, या आदमी खुद अपने लेवल पे कोशिश कर रहा है कि ये निशानियां आजकल के ही बारे में, अलकायदा बनी तो सारी निशानियां अलकायदा पे पूरी उतरती नजर आई, तालिबान से ज्यादा स्ट्रांग हुए तो सारी निशानियां तालिबान पे पूरी उतरती नजर आई, दाइश बनी तो सारी निशानियां दाइश के ऊपर पूरी उतरती नजर आई। ये तो कोई 8-10 साल में हमने देखा कि निशानियां तो वही निशानियां, किस तरह से उनको हमारे यूथ और हमारे जवान और हमारे मर्द और हमारी औरतें तब्दील करते चले जा रहे हैं। और यही वो खतरा है कि जिससे बार बार रोका गया कि निशानियों पर इतना रिलाई ना करना कि इमाम को पहचानने का तरीका ये बना लो कि निशानियों के बाद आएगा जो वो इमाम होगा, बगैर निशानियों के अगर कोई आ गया तो वो इमाम नहीं होगा। जब बहुत ज्यादा आदमी निशानियां, साइंस ऑफ जुहूर, अलामात जुहूर उसमें पढ़ता है, तो नतीजा यही निकलता कि भाई अभी तो इमाम नहीं आ सकते, इसलिए कि अभी ये 2 निशानियां पूरी नहीं हुई। जब रिवायत में ये जुमला है कि अल्लाह जिस तरह हर चीज में बदा कर सकता है, जुहूर इमाम में भी बदा कर सकता है, यानी अल्लाह ने एक हुक्म जारी किया ऐसा होगा फिर बदा हो गए, जिसे हमारे दुश्मन वो इमोशनल तरीके से हमारे खिलाफ फतवा देने के लिए कहते हैं कि जी ये हजरात तो कहते हैं कि अल्लाह जाहिल है, उसको पता ही नहीं, आज एक हुक्म जारी किया, इस आदमी की उम्र 70 साल है, कल कह दिया इसको 40 साल में मौत दे दो,
बदा पर यही एतराज है कि ये अल्लाह को जाहिल समझते हैं। तकय्ये को झूठ कहा जाता है, मुता को जिना कहा जाता है, कुरान की तहरीफ की तोहमत लगाई जाती है, अल्लाह को जाहिल कहा जाता है, इस अकीदा बदा से। लेकिन अब ये दो मजलिसों में और खास तौर पर आज वीक डे की मजलिस, इतना वक्त तो नहीं है कि मैं इसकी तफसील में जाऊं, तो ये वो जो भी कहें, हमारे यहां तो ये तस्लीम शुदा अकीदा कि अल्लाह जाहिल नहीं है, लेकिन अल्लाह जिस तरह दीन के अहकाम को बदलता है उस तरह से इंसानी जिंदगियों के अहकाम को भी बदलता। अभी कहा कि बैतुल मकदस की जानिब रुख करके नमाज पढ़ो, मदीने पहुंचने के 17 महीने के बाद आ गया काबे की जानिब रुख करना। ऐसा नहीं है कि अल्लाह जाहिल था, जब बैतुल मकदस की जानिब नमाज का रुख किया जा रहा था तो उसे पता ही नहीं था कि एक किबला मक्के में भी, जाहिल नहीं है अल्लाह। लेकिन जिस तरह वाजिबात और हराम में अल्लाह अहकाम बदलता, 70 साल की जिंदगी थी 40 कर दी, कहा कि इसके औलाद नहीं है, हुसैन ने आके 7 बेटे अता किए, लेकिन जो हुसैन कर, अमल करता है वो इसने परवरदिगार से, ये बदा। तो जुहूर इमाम में भी बदा हो, मालूम हुआ कि सारी निशानियां पूरी हो गई, अब तो कोई बची ही नहीं, ढूंढ ढूंढ के हम थक गए और इमाम नहीं आए, और एक निशानी भी पूरी नहीं हुई, और अभी हमारे साथ से खासा वक्त है इमाम के आने में, इमाम आ गए। तो ये आखिर ये हमें अकीदा क्यों दिया गया? इसलिए कि साइंस ऑफ जुहूर के कैदी ना बन जाना, इतना ज्यादा इनके ऊपर रिलाई ना करना, ये बहुत बड़ी बड़ी बातें मैं वक्त बचाने के लिए मुख्तसर। दूसरी बात, दाइश क्या कर रहा या क्या कर रही, ISIL या जो भी कहिए, उसका उन्होंने अपना नाम बदला भी है ना, आपको मालूम है, और बाकी दुश्मनान इस्लाम क्या कर रहे हैं और दुश्मनान शियत और इमाम जमाना के दुश्मन क्या कर रहे हैं, इस मौजू से आखिर दिलचस्पी क्यों है? कोई वजह होना चाहिए, खाली एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि मालूमात बढ़ रही, या इस्लाम ने जो इस मौजू पर इतनी बात की, काले झंडे आएंगे, खुरासान का लफ्ज बहुत उछलेगा, इससे पहले आपने कभी भी दुश्मनान अहले बैत की जबान पर लफ्ज खुरासान नहीं सुना हो, लेकिन अब हमारे यहां खुरासान का लफ्ज कम हो गया, उनके यहां बढ़ गए, इस एतबार से कि आखिरी जमाने की निशानियों में था कि लश्कर खुरासान से आए, काले झंडे लेके आए, खिलाफत का दावा किया गया है, लेकिन ये दावा इमामत का दावा बनने में भी देर नहीं लगेगी, वो सारी चीजें अपनी जगह, मगर हमें इन तमाम मौजूआत से दिलचस्पी क्यों होनी चाहिए? इसलिए होना चाहिए कि हमारा वो एंटी क्लाइमेक्स नहीं हो जाए जो अबू आमिर का हुआ। कल भी मैंने इशारा किया था तो वही बात के बाद नौजवानों ने कहा कि बुजुर्गों को आप उठा दिया करें जब ऐसे कोई पुराने वाकयात हो जिनकी कंप्लेन है कि हमारा सुना हुआ, इंटरनेट बंद करा दिया करें। वो मैं एहसान भट्ट साहब से पहले दिन से कह रहा हूं कि मेरी मजलिस से ऑनलाइन नहीं जाए, मगर न इंतजामिया मेरी बात सुनती है न लोग मेरी बात सुनते हैं। अभी आगे आ जाइए, मैं कह रहा हूं कुछ लोग आ रहे हैं मुसलसल, जगह भी इतनी है, 15-20 आदमी यहां पे आराम से आ सकते हैं, कोई हिल भी नहीं रहा है अपनी जगह से। अबू आमिर का हशर ना हो। अबू आमिर कौन था? अबू आमिर उस आदमी का नाम है, हमेशा एक जुमला में इसके साथ मिला के भी कहता हूं, वेस्ट में लोगों के निक नेम रखने का बहुत रवाज है। ला तनाबिज बिल अलकाब, सूरह हुजरात जो बहुत अहम सूरह, हमारे और रसूलुल्लाह के रिलेशन को बयान करने वाला, उसके दरमियान में जाके ये आयत आई कि ला तनाबिज बिल अलकाब, एक दूसरे को बुरे टाइटल और बुरे नाम मत दिया करो, लकब बुरे लकब मत दिया करो। मगर तारीख इस्लाम में है कि दो आदमी ऐसे थे जिनका लकब बहुत काबिल एहतराम था इस्लाम से पहले, पैगंबर ने हुक्म दे के ये लकब चेंज कराए और अच्छे से बुरे की जाने, एक अबुल हिकम जिसका मतलब था फादर ऑफ विजडम, इल्म अलग चीज है हिकमत अलग चीज, इंटरनेट पर बैठकर सर्च करने वाले को इल्म नहीं चाहिए विजडम चाहिए, वो एक अलग मौजू है, हिकमत का बाप विजडम, फादर ऑफ विजडम। पैगंबर ने कहा आज से इसको अबू जहल को, जो हक और बातिल को ना पहचान सके,
या पहचाने मगर अपने वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए हक को कबूल ना करे। वो कहां का पढ़ा लिखा या कहां का इंटेलेक्चुअल या कहां का विजडम वाला, वो जाहिल आदमी। और एक अबू आमिर, इतना इसका कैरेक्टर इतना अच्छा और इतना पायटी वाला था कि सारा मदीना इसे अबू आमिर राहिब कहता था। एक एग्जाम्पल मक्के की है, एक एग्जाम्पल मदीने की। राहिब ये बुतपरस्तों या काफिरों में ये टाइटल नहीं, ये ईसाई या यहूदी मुकद्दस बुजुर्ग जिनका एहतराम बुतपरस्त भी करते थे, वो लकब इसको दिया। और पैगंबर ने कहा कि इसे अबू आमिर राहिब ना करो, ये कौन सा तकबा और परहेजगारी है कि जो हक को कबूल ना करे, इसे अबू आमिर फासिख कहो। वो तकबा वो परहेजगारी जो खवारिज से लेके सो कॉल्ड मीडिया के कहने से दाइश तक में पाई जाती है, लेकिन हमें मालूम है कि ये भी झूठ वहां था। खारिजी थे बड़े मुत्तकी, यहां तो जब कभी भी तालिबान पे अटैक हुआ उनके गारों से शराब की बोतलें और बेहुदा किस्म का लिटरेचर ही निकला। खैर वो अपनी जगह एक मसाला। तो पैगंबर ने कहा ये राहिब नहीं, ये फासिक है। क्यों कहा? यही वजह जो अभी अभी मैं आपके सामने बयान करना शुरू कर चुका हूं, मुकम्मल नहीं करूंगा, वक्त नहीं। आखिरी रसूल के साइंस ऑफ जुहूर, जैसे आखिरी इमाम के साइन ऑफ जुहूर है, उससे पहले जो दुनिया में सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट था वो था साइंस ऑफ जुहूर, आखिरी रसूल के। यहूदियों को, ईसाइयों को, अहले किताब को इससे बहुत इंटरेस्ट, किताबों में, तौरात में, इंजील में भरी पड़ी थी साइन ऑफ जुहूर रसूल खुदा, और वो बहुत ज्यादा इसको बयान करते थे। मगर मक्के के बुतपरस्त, मदीने के बुतपरस्त काफिरों, जिनके पास पहले रसूल का भी कंसेप्ट नहीं है तो आखिरी का क्या होगा, वो मानते ही नहीं है रिसालत को। मगर इतना अबू आमिर के पास इस टॉपिक पे नॉलेज थी, ईसाइयों की और यहूदियों की वो किताबें भी इसने घोल के पी ली जो आम आदमियों को पढ़ने की इजाजत नहीं थी, और एक एक साइन इसको याद। खाली याद नहीं है, इसका तरीका यह है कि रोज आना सुबह से शाम ये उस दरख्त के नीचे बैठा रहता। पहले इसके पास तिजारत थी, फिर प्रॉपर्टी थी, फिर दौलत थी, इतना पॉयस था कि सब चीजें छोड़ दी अपने घर वालों के लिए, घर भी छोड़ दिया, दरख्त के नीचे जाके बैठने लगा। कपड़े भी नहीं पहनता है, एक टाट की बोरी, उसी के अंदर जैसे कफनी पहनी जाती है वो एक सुराख करके उसको ऊपर से अपने बदन पर डाल लिया। रोटी, कपड़ा, मकान, जो तीन बड़े मसले, तीनों से इसने हाथ उठा लिए। दरख्त के पत्ते खाता है, रूखी सूखी पे गुजारा करता है, लिबास के नाम पे वो बोरी पहनता है, मकान के नाम पे दरख्त के नीचे सारा दिन और सारी रात बैठता है। जिनको मदीने का वेदर पता, गर्मियों में गर्मी कितनी होती, बारिशों में बारिश कितनी होती, सर्दियों में सर्दी कितनी होती, मगर इसी वजह से तकवा, परहेजगारी, कम खाओ, कम बोलो, कम देखो, कम सुनो, कम पहनो, सादा तरीन मकान रखो। तब ये उसकी लिमिट को क्रॉस कर गए। अब मक्के के बुतपरस्तों के लिए तो एक बहुत नई बात, यहूदियों के लिए नई बात नहीं थी, उनमें इससे भी बड़े बड़े मुकद्दस लोग थे, मुखैरख जैसा था जिसे हम आज भी सलाम करते। लेकिन बुतपरस्त काफिर जिनके यहां शराब और जुआ और सुअर, इसके अलावा कुछ है ही नहीं, उनके लिए इसकी जिंदगी बेहतरीन जिंदगी थी, कहा ये राहिब, और ये सारा दिन सारी रात दरख्त के नीचे बैठ के करता क्या रहता? रात को इबादत करता है, दिन को मजमे को जमा करके साइन ऑफ जुहूर सुनाता। सुनो मदीने वालों, आखिरी रसूल का जुहूर करीब आ गया। ये उन्हें सुना रहा है जिनके पास पहले रसूल का भी कोई तसव्वुर नहीं, मगर ये इतना ज्यादा अपने मिशन में कमिटेड कि सुनाया जा रहा है, सुनाया जा रहा है, सुनाया जा रहा है। आहिस्ता आहिस्ता हर चीज का असर होता। देखो अब ये फुला निशानी पूरी हो गई, वो आने वाले, देखो फुला वाकया पेश आ गई, आने वाले, देखो तालिबान ने ये जुल्म किया है, आने वाले, देखो दाइश बन गई है, वो आने वाले, देखो काले झंडे नजर आने लगे, वो आने वाले, देखो सीरिया के हालात खराब हो गए, आने वाले,
देखो लीबिया के अंदर फला आदमी मारा गया आने वाले, ये साइन ऑफ जरूर बेहतरीन इसका अंदाजे बयान खिताबत तकवा खुद आदमी को बेहतरीन खतीब बनाता है और फिर मालूमात। इतनी नॉलेज किसी के पास नहीं, हत्ता ये कि आज का जिसे खुदा कहा जाता है नऊज़ु बिल्ला गूगल, वो मालूमात इसके बाद भी नहीं है कि जो अबू आमिर के पास आखिरी रसूल के लिए हुआ क्या। जब आखिरी रसूल आ गए, साइन ऑफ जुहूर पे जिंदगियां गुजारने वाले उनके लिए मैं एक पैगाम दे रहा हूं, ये नहीं कह रहा हूं कि बिल्कुल नॉनसेंस सब्जेक्ट है, मैं कह रहा हूं कि ये सब्जेक्ट क्यों इस्लाम ने इसको इतना अहम बनाया। अबू आमिर ने वही गलती की कि सारी निशानियां उसको याद, अरब में कहीं पत्ता भी खड़कता है तो वो कोई ना कोई ऐसी निशानी ढूंढ के लाता है जिसका उससे ताल्लुक। आपके घर में अगर गिलास भी टूट जाएगा तो जिन्हें साइन ऑफ जुहूर याद है वो कहीं ना कहीं से कोई निशानी निकाल के ले ले कि जब मार्कम में एक घर के अंदर रात के 2 बजे गिलास टूटे तो ये कहा गया कि फिर तैयार हो जाना इमाम आने वाले। मैंने देखे ऐसे जुनूनी लोग। तो खैर बात ये कर रहा था कि फिर क्या हुआ, रसूल आ गए और ये भी उसी तरह से कहता था कि हमेशा इसका हाथ टुवार्ड्स साउथ रहता था, मदीने में बैठा है हाथ हमेशा साउथ की जाने में, वो यहां से आएगा, वो यहां से आएगा, वो यहां से आएगा, मक्के से आएगा और मक्के के हालात और वाकयात हर वक्त अपडेट। रसूल आ गए, रसूल के आने के बाद मदीने में सबसे ज्यादा जिन दो आदमियों ने रसूल की अपोजिशन की, एक का नाम अब्दुल्लाह इब्ने उबई था जिसका टाइटल है रईसुल मुनाफिकीन, मगर वो भी एक हद से आगे ना बढ़ सका और उससे भी ज्यादा रसूल की मुखालिफत की है इस अबू आमिर, जिसके साइन ऑफ जुहूर के लेक्चर्स के नतीजे में मदीने का यूथ तैयार हो गया था पैगंबर को वेलकम करने के लिए। पैगंबर जब मदीने में आए तो मैसेज फिल्म तो तकरीबन हर एक ने देखी है किस तरह से मदीने ने पैगंबर का इस्तकबाल किया, उसमें कितना बड़ा रोल इस अबू आमिर का कि मदीने वाले पहले से ही मेंटली प्रिपेयर्ड है कि साउथ से वो आखिरी रसूल आने वाला, सैकड़ों को नहीं हजारों को पैगंबर का मानने वाला बनाया और खुद पैगंबर के मदीने में कदम रखते ही चंद दिन इंतजार किया और फिर जो पैगंबर के अगेंस्ट हुआ, तो पहले तो मदीने वालों को पैगंबर के खिलाफ भड़काया। वो मदीने वाले तो वही जुमला कह रहे कि अरे भाई तुम ही ने तो हमें बताया था इस आखिरी रसूल के बारे में और साइन और जुहूर बताते जा रहे थे कि भाई अब बहुत करीब आ गया जमाना, अब खुला साइन पूरी हो गई, इसके 6 महीने में आ जाएगा रसूल, 3 महीने में आ जाएगा, 1 महीने में आ जाएगा। इंटरनेट पे ये नॉनसेंस बातें भी भरी हुई, तुम हमको तैयार कर रहे आज कह रहे ये रसूल नहीं, कहा कि हाँ वो जो मैंने साइन ऑफ जोर बताई थी वो इससे पूरी नहीं उतर रही, एक निशानी इसके अंदर कम, वो कोई और, ये वो नहीं है, इसको निकालो वरना जब सच्चा रसूल आएगा तो उसको जगह कहां से मिलेगी, एक नियाम में 2 तलवारें नहीं समा सकती हैं। अब ये सारी बातें कह रहा, लेकिन पैगंबर खाली इसके लेक्चर की वजह से कुछ थोड़ी पैगंबर बने, पैगंबर का किरदार भी लोग देख रहे हैं, पैगंबर की इस्मत भी लोग देख रहे हैं, पैगंबर की फजीलत भी, जब मदीने में कोई असर नहीं हुआ तो ये साइन ऑफ जुहूर कह के रसूल का इंतजार करने वाला सामान पैक करके मक्के में गए। अरे अबू सुफियान इतने आराम से बैठे हो, मदीना तुम्हारे लिए खतरा बनता जा रहा है, अभी कमजोर है वो रसूल, अटैक करो, बद्र की लड़ाई में इसका रोल, ओहद के मैदान में ये खुद पहुंचा, 2 ही आदमी गए थे ओहद के मैदान में जो जंग करने नहीं गए थे, काफिरों को जोश दिलाने, एक हिंदा थी और एक अबू आमिर था कि है बड़ा मुत्तकी, तलवार कभी नहीं उठाई, जंग नहीं कर सकता लेकिन मैदान में रह के जोश दिलाऊंगा। और जब खंदक की लड़ाई के बाद इसने देखा अब अमर इब्ने अब्दुबुद मारा गया तो मक्के के काफिरों में हौसला ही नहीं रहा इस्लाम के सामने आने का, जंग खंदक लास्ट जंग थी बिटवीन काफिर एंड मुसलमान, खंदक की लड़ाई के बाद फिर कभी काफिर नहीं आए, तो ये खैबर पहुंचा
कि ये तो रुक गए हैं, अब खैबर वालों को उकसाओ, वहां जाके इसने अपनी हरकतें शुरू की, खैबर भी सरेंडर हो गए। तो अब ये पहुंचा सीरिया, वहां का जो रोमन एम्पायर था उसको तैयार किया, जंग तबूक हुई। कितना अपने मिशन के साथ कमिटेड है कौन, जिससे ज्यादा साइन ऑफ जुहूर के सब्जेक्ट से किसी को इंटरेस्ट नहीं, और इंटरेस्ट था इसे पैगंबर की मोहब्बत में। एक तो वो कल वाला इंटरेस्ट, दुश्मनान अहले बैत इंटरेस्ट दे रहे साइन ऑफ जुहूर के लिए ताकि इमाम को रोका जाए, जुमे की नमाज और फजर के नमाजी बराबर हो, लेकिन इसका इंटरेस्ट था पैगंबर की मोहब्बत में, लेकिन तैयारी नहीं थी। और एक जुमला मैं फिर कह रहा हूं जो तीसरी मजलिस में आया था, और उसी से आज की बात आगे बढ़ेगी, और सब्र नहीं था। अब क्यों मैंने ये कहा, अभी आ रहा हूं, यही तो मेरी आज की मजलिस का असल उनवान। आप जरूर दिल में कहेंगे अच्छा अब तक असल मजलिस ही शुरू नहीं हुई, तो कितने बजे शुरू होगी, तो खत्म कितने बजे होगी। नहीं, कोई आदमी आपको तारीख इस्लाम में ऐसा नहीं मिलेगा जिसने मक्के के काफिरों को पहले जाके उकसाया, फिर खैबर पहुंचा हो, फिर जब देखा कि विदिन अरब कोई आदमी साथ नहीं देगा तो सीरिया जाके रोमन एम्पायर से मदद मांगी हो। ये सिर्फ एक आदमी है अबू आमिर, और इंतहाई मुत्तकीबी और साइन ऑफ जुहूर का सबसे बड़ा आलिम। लेकिन वही बात के वो खाली साइन ऑफ जुहूर देखता रहा, फुला वाकया हो गया, फुला मर गया, फुला अजलजला आ गया, फुला मदीने के करीब एक पहाड़ फट पड़ा, ये सारी निशानियां रसूल के मदीना पहुंचने से पहले वो यही देखता रहा, मुझे क्या करना, दाइश इतना बड़ा खतरा बन गया तो मुझे क्या करना, तालिबान जब इतना बड़ा खतरा बन गए तो मुझे क्या करना है, टुवर्ड्स इमाम जमाना, वो ख्याल है। और वो क्या करना है, आज जो बात मैं कह रहा हूं सब्र। ये इस्लाम बहुत अहम पैगाम है, हदीस याद कीजिए, हलकल मुस्ताजिलून व नजस साबिरून, जब इमाम आएंगे तो जल्दी करने वाले मारे जाएंगे, सब्र करने वाले सिर्फ को नजात पाएंगे। किस चीज का सब्र, दो चीजें, नंबर एक, पहले तो इमाम को पहचानने में सब्र, जो फौरन पहचान ले तो ठीक जाना वाजिब, जो फौरन न पहचान पाए उनके लिए लाजिम है कि इंतजार करें, वेट एंड सी, ये हुक्म है इस्लाम का। और मैं इसके लिए एक मिसाल दे भी चुका हूं कि मक्के से ज्यादा बड़ा लश्कर कूफे में इमाम को ज्वाइन करेगा, ये वेट एंड सी वाले, इजाजत है इस्लाम में, इजाजत नहीं हुक्म है। एक तो ये सब जो फिलहाल मेरा मौजू नहीं है क्योंकि इस पर बात हो गई, दूसरा सब, इमाम के आते ही हर चीज अच्छी नहीं होगी, बल्कि इमाम के आने के बाद साहिबान ईमान के लिए जिंदगी और मुश्किल हो जाएगी। उससे पहले तक तो यह था कि दुश्मनान अहले बैत भी इतने मुतवज्जे नहीं थे, छोटे छोटे ग्रुप थे, लेकिन पूरी दुनिया एक प्लेटफॉर्म पे नहीं आई थी। इमाम के आने के बाद अब सब एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएंगे, मुश्किलात बढ़ जाएंगी। जिस मोमिन के दिमाग में यह ख्याल है कि इमाम आए और अगले दिन से हमारे ऐशो आराम शुरू हो गए, वो तो कहेगा कि ये तो इमाम का आना हमारे लिए और मुसीबत बन गया, नऊज़ु बिल्ला। पाकिस्तान में और इंडिया में अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं, चाहे कितनी ही माइनॉरिटी में क्यों ना, लेकिन हैं जो नऊज़ु बिल्ला जुमला कहते हैं काश ईरान का इंकलाब ना आया होता, उससे पहले हालात कितने अच्छे थे, हमारी आजादारी भी थी, सब कुछ था, सारी दुनिया की मौजूदा परेशानियों की जिम्मेदारी नऊज़ु बिल्ला ईरान के इनकलाब पे डाल देते। वो इनकलाब आया तो दुश्मन हमारे इकट्ठा हुए और उनके कान खड़े हुए और उन्होंने सिपाही साहबा बनाई और उन्होंने लश्कर जंग भी बनाई, और ये सिलसिला हमेशा, ये जब तक रसूलुल्लाह नहीं आए थे वो सब लोग ऐशो आराम में थे जो बाद में मुसलमान बने, रसूल के आने के बाद फिर पेट पे पत्थर बांधना पड़े, बद्र ओहद के मैदान में कुर्बानियां देना पड़ी। तो इमाम के आने के बाद जिनके जहन में ये मिसकंसेप्ट है, आज इमाम आए कल सारे मसले हल, देखेंगे ओहो ये तो गुर्बत और बढ़ गई, ये तो फाके और बढ़ गए, ये तो दुश्मनों की तलवारें और हमारे खिलाफ हो गई। इमाम के आने से पहले खाली दाइश है, इमाम के आने के बाद हर इलाके में दाइश है, ये इमाम का आना तो और मसला बन गया, अब क्या कहें।
अब इमाम के अगेंस्ट तो नहीं जा सकते, कहेंगे हम इनको इमाम ही नहीं मानते। जो ईरान के इनकलाब के अगेंस्ट गए, तो अब ये तो नहीं कह सकते कि इमाम खुमैनी मर्जी भी है, नायब इमाम भी है, तमन्नाए मासूमीन भी है, फिर भी हम नहीं मानते। क्या कहेंगे हम इनको, ना आलिम मानते ना मर्जी मानते, क्योंकि सब कुछ मानकर मुखालिफत हो नहीं सकती। तो इमाम की मुखालिफत, यही वजह कि रिवायतों में आया कि सबसे बड़ी इमाम के जुहूर की तैयारी सब्र है, और सबसे बड़ा साइन ऑफ जुहूर यह है कि जब मोमिन सब्र करना सीख गया। अब कैसे पता चले कि सब, मेरा शुगर लेवल, डायबिटिक पेशेंट, कंट्रोल्ड है कंट्रोल्ड नहीं है, जाके चेकअप कराना पड़ता, अपने अंदाजे नहीं चलेंगे। फुला का कोलेस्ट्रॉल लेवल अंदाजे नहीं चलेंगे। कार्डियोवास्कुलर बीमारी है, जाओ जाके टेस्ट कराओ 6 महीने बाद, 1 साल के बाद। फुला का ब्लड प्रेशर अंदाजे नहीं चलेंगे, जाके चेक करो। इमाम आने के बाद वो जो इमाम को क्वालिटी चाहिए सब्र, वो पैदा हुई कि नहीं हुई, ये जुहूर है इमाम की सबसे बड़ी तैयारी है और सबसे बड़ी निशानी है। कि जब सब्र मोमिनों में आ जाए, अब उसके तरीके, जवान बेटे का लाशा गिरा और उसकी जबान पे कोई कंप्लेन नहीं आई। आप आज भी जाके देख लीजिए, मोहर अय्याम अज़ा के बिल्कुल आगाज, कराची की जिस इमाम बारगाह पे बम फेंका गया और वो बम से हमला हुआ, मजलिस हो रही है, कितने सुकून और इत्मीनान और सब्र के साथ मोमिन बैठा हुआ। आशूरे के जुलूस में बम फटा कि सब्र के साथ लोग दौड़े, जरूर जुलूस से भागने के लिए नहीं, आलम अब्बास को बचाने के लिए। देखिए अब ये सारे वो मसले जहां से चेकिंग हो रही है, ब्लड शुगर की, ब्लड प्रेशर की, कोलेस्ट्रॉल लेवल की, कि मोमिन कितना तैयार। मगर ये तरीका हर जगह के लिए अलग होगा। अब वहां पर एक तरीका है, यहां का तरीका कुछ और होगा, और यहां का तरीका फिर वही है जो हदीस आज मैं मुकम्मल करना चाह रहा हूं, इसलिए कि जितनी शुरू की नामुकम्मल हदीसें हैं, हर मजलिस में एक एक को मुकम्मल कर रहा हूं। जो तीन औरतें शहजादी कौनैन के साथ कयामत के दिन होंगी, कब्र से लेकर जन्नत में जाने से, एक जुमला यहां पे कहने को दिल चाहता है लेकिन डर लग रहा कि उस जुमले के नतीजे में कल फिर कोई सवाल करके मुझे मेरे मौजू से ना हटा दे। और वह जुमला यह है, कह भी देता हूं लेकिन अब इसकी वजाहत मैं नहीं करूंगा, वो ये है कि शहजादी के साथ ये औरतें जन्नत में जाएंगी, शहजादी फौरन जन्नत से बाहर आ जाएंगी, और शहजादी दोबारा जन्नत में जाने को एक तवील अरसे तैयार नहीं होंगी, लेकिन इन औरतों को जन्नत में पहुंचा दी। अब अल्लाह करे कोई ये सवाल ना कर ले कि मौलाना फिर ये तो बताइए कि शहजादी जन्नत से बाहर किस लिए आएंगी। छोड़िए इसको, बहुत लंबी बात और बहुत अहम बात भी है, लेकिन जो दूसरी बात वो भी अहम है कि तीन औरतें, अब ये तीन औरतें कौन, तीनों औरतों में आप कॉमन एक चीज ढूंढिएगा, कहा कि वो औरत जो अपने शौहर की गुर्बत पे सब्र करे। इस्लाम ये कहता है कि सब्र वाजिब नहीं, तुम डिमांड कर सकती हो अपने राइट्स का, लेकिन फजीलत सवाब और आखिरत का जो। दूसरी वो औरत सबरत अला सूए खुलुक ज़ौजिहा, शौहर बहुत रूढ़ है, शौहर बहुत बदतमीज है। और ये एक बहुत अजीब बात, अगर कि 100% फार्मूला कभी इंसानों के लिए नहीं बन सकता, कभी नहीं बन सकता कोई 100% फार्मूला, हत्ता ये ब्लड शुगर का लेवल, ये ब्लड प्रेशर, ये कोलेस्ट्रॉल, ये आई प्रेशर, ये जितनी चीजें, ये सब ये चीजें आपको ये भी बता रही होंगी कि मौलाना कितने बुढ़े हो गए, लेकिन ये सबको आज मुझे है तो खुदा ना करे कि आपको हो, लेकिन ये पितरी, ये भी हर एक के लिए अलग अलग होता है। मैं आप साइंस ने एक रेंज तो दी है, लेकिन फिर भी कहते हैं कि ये हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। तो अब जो बात मैं कहने जा रहा हूं वो कोई बहुत 2+2=4 की तरह का उसूल नहीं है, लेकिन एक मेरा तजुर्बा, जिसे मौला का एक जुमला है, जिसमें आप लोगों से मौला ने एक रिक्वेस्ट की, ढूंढ के लाओ कहीं ऐसा मोमिन जो रेगुलर सदका और खैरात करता हो और फिर भी वो माली परेशानियों में मरते दम तक रहा हो सकता है थोड़े थोड़े पैच आते हो इम्तिहान के, मौला कहते लेकिन ढूंढ के लाओ, मुझे तो दिखाओ, अली को तो दिखाओ, वो कौन है कि जो राह खुदा में सदका और खैरात कर रहा है और सारी जिंदगी वो फिर वो परेशानी और मुसीबत में रहा। और ढूंढ के लाओ एक ऐसा आदमी जिसने कभी जुल्म किया हो और मरने से पहले पहले उसको उसकी सजा ना मिली,
हो सकता है 5 साल 10 साल 15 मौला तलाश कर रहे हैं और आपसे भी हेल्प मांग रहे हैं कि जरा ढूंढ के लाओ। उसी तरह एक जुमला मैं भी कह रहा हूं और वो ये है कि ये मेरा तजुर्बा है कि जितने लोग बहुत ही खुश अखलाक और पोलाइट मशहूर है, घर के अंदर आके पता नहीं उनको क्या हो जाता, और बीवी के मामले में वो इतने ही बद अखलाक बन जाते। इसका उल्टा जुमला भी, जो बाहर बड़े बदतमीज हैं, हरेक को फाड़ खाने के लिए तैयार है, बीवी के सामने भीगी बिल्ली बन जाते हैं, वो भी है। लेकिन चूंकि मेरा मौजू इस वक्त पहला हिस्सा चल रहा, और यकीन है मुझे कि आप हजरात एक बात कहेंगे जो किसी हद तक सही थी, कि आजकल जितने जाकिरीन और उलमा वेस्ट में आते हैं सब मर्दों ही को झाड़ पिला के चले जाते हैं, हमारी औरतें पहले ही कंट्रोल से बाहर निकल रही हैं, आप हजरात और मामला खराब कर देते हैं। तो आजकल ये मौजू बहुत ज्यादा राइज हो गया, लेकिन मैं जो बात कह रहा हूं वो इसके बरक्स है, और वो ये है कि वो औरत जो अपने शौहर की बदतमीजी बद अखलाकी में सब्र कर, ठीक है वो जवाब दे सकती है, वो अपने वो राइट्स भी मांग सकती है जिसका इख्तिताम उस अमल पर है जो अल्लाह को सबसे ज्यादा नापसंद। लेकिन बात ये हो रही है कि अजर फजीला सवाब और कयामत के दिन कब्र से लेके जन्नत में जाने तक शहजादी फातिमा का साथ, जो सब्र करे, लफ्ज सब्र आ रहा। अच्छा तीसरी जो चीज, तीन बातें थी लोगों ने पूछी हैं, ना भी पूछते तो मेरे मौजू में था, तभी तो मैंने इशारा किया था, लेकिन अब बाद लोगों का सब्र जवाब दे गया, मौलाना 8 मजलिसें हो गई तो अब बर्दाश्त नहीं हो रहा, कहीं ऐसा ना हो कि आप इसको छोड़ के जाएं, लेकिन मुझे आज ये बयान करना था। ये तीसरी चीज को जरा सा अल्फाज बदल के समझाना पड़ेगा, वक्त होता मेरे पास तो मैं खुद हदीस इमाम पढ़ता और फिर उसको समझाता कि यह हदीस आज के जमाने में कैसी। बाद अल्फाज ऐसे होते हैं ना, जैसे इमाम की हदीस है कि अल्लाह की लानत हो उस औरत पर जो हम्माम जाती, और अगर शौहर की इजाजत से जाती है तो अल्लाह की लानत हो उसके शौहर। हम्माम जिसका तर्जुमा आजकल होगा बाथरूम, रेस्टरूम, वॉशरूम, जो भी आप कही। अब आज का बच्चा तो पूछेगा मौलाना हम्माम जाने पे लानत, तो क्या करे वो औरत, मर जा। अब मैं नहीं कहना चाह रहा कि क्या हाजतें आपको हम्माम में लेके जाती, वहां जाने पे लानत, यह हदीस नहीं समझे गई। क्यों? इसने आज का हम्माम देखा, इमाम के जमाने का हम्माम नहीं देखा। इमाम के जमाने में किसी घर में भी हम्माम नहीं होते थे, वो पब्लिक प्लेस में होते थे, और वहां जाते और आते वक्त 90% औरतें जो थी वो बेहिजाब जाती थी। तभी तो सूरह अहज़ाब में हिजाब की आयतें नाज़िल, मदीने के मुनाफिकीन फिर आवाजें भी कसने लगे। वो आज के हम्माम को मिलाएगा जो उसके घर के अंदर, जहां उसकी मां जा रही है, जहां उसकी बहन जा रही है, कि जहां शादी के बाद उसकी बीवी जा रही है, और लानत इमाम भी वो पढ़ रहा। तो हम्माम से मतलब आज का नहीं। आज अगर ये हदीस में पढ़ूं तो कहूंगा कि हम्माम के बदले यहां ब्यूटी पार्लर का लफ्ज लेके आई, तो वो मैसेज पहुंचेगा जो इमाम देना चाह रहा, कि लानत है उस औरत के ऊपर जो इस तरह से ब्यूटी पार्लर जा रही है, और अगर शौहर की इजाजत से जा रही है तो उसके शौहर पे अल्लाह की लानत। 99% ब्यूटी पार्लर का मकसद है बेहिजाब, कुछ और ना सही। तो आगे सीसानी और रहबर आगे खामेनाई के फतवे को मिस इंटरप्रेट करके कि चेहरा तो खोलने की इजाजत है, चेहरे का ही मेकअप, तो 99% खवातीन ब्यूटी पार्लर का मतलब है ये वाली हदीस। अब लफ्ज हम्माम का बदला, अभी इतना मैंने आपका वक्त ले लिया खाली हम्माम को समझाने, तो वो जो हदीस में तीसरी और उसको अगर समझाओ तो आधा घंटा चाहिए होगा, तो खाली उसका इंटरप्रिटेशन आपके जमाने में। तीसरी वो जो सब्र करे अपनी शादी के आसान होने पर, शादी महंगी बनाओ, मुश्किल बनाओ, ऐसी रसूमात में शादी को लेके आ जाओ कि एक तरफ हराम भी बढ़ता जाए, दूसरी जानिब आदमी कर्जों में गिरफ्तार हो, जब कर्जे बढ़ेंगे तो पैसे कमाएगा, पैसे कमाएगा तो हराम के रास्ते पे जाएगी। बहुत लंबी ये बात हो जाएगी। बेहतरीन औरत किसे कहा गया? जिसकी शादी आसान से आसान तरीके से, उतना भी नहीं जो हमारे आ गया कि पानी के प्याले में निकाह पढ़वा दिया गया मुहावरतन, कहां होता है ऐसा, लेकिन शादी आसान, हराम रसूमात के जरिए ना हो, बहुत ज्यादा खर्चा ना आने पर। मालूम हुआ कि पाकिस्तान में बाप और मां जवानी में बूढ़े हो जा रहे हैं बेटी के बोझ से, और यहां पे मसलन सारी जिंदगी जो कमाया लड़के और लड़की ने एक शादी में खत्म हो गए। का शादी जिसकी बहुत ही सहल व आसान, लफ्ज इमाम ने कोई और इस्तेमाल किया अभी से कह दी, लेकिन उस लफ्ज का तर्जुमा ये। अच्छा कहा जो सब्र करे,
यहां लफ्ज ये नहीं आया कि शादी आसान, कहा जो शादी के आसान होने पे सब्र करे, क्योंकि हमारे पास सब्र की वो डिफिनेशन नहीं है जो मौला ने दी। फरमाया असब्र सब्रान, सब्र दो किस्मों का, दोनों चाहिए आखिरी जमाने। असब्र अनिल मुसीबा इंदल मुसीबा, मुसीबत आई और सब्र किया, घर में फाके हैं सब्र किया, शौहर बद अखलाक है या बीवी बड़ी बदतमीज है सब्र किया, रिश्तेदारों में या जानने वालों में कोई ऐसा बदतमीज आदमी जिसने मजमा-ए-आम में तौहीन कर दी, हम भी जवाब दे सकते हैं। और ऐसे मुल्कों में है कि जवाब तो जवाब सू भी कर सकते हैं लेकिन सब्र किया। ये हो गया मुसीबत के मौके पर सब्र। मौला ने कहा बस सब्र हो इंदल मासिया, दूसरा सब्र यह कि गुनाह का दिल चाह रहा, सब ये गुनाह कर रहे हैं हम क्यों ना करें, मगर अपने आप को कंट्रोल करना इसके लिए भी बड़ा सब्र चाहिए। यह आसान बात नहीं है कि सब शराब पी रहे हैं और अपना हाथ रोक ले। शराब अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमारे यहां कॉमन नहीं, सब गाने सुन रहे हैं और हम अपने कान बंद कर, सब बेपर्दा निकल रही है और हम पर्दा करके निकले, सब नमाजें कजा कर रहे हैं और हम नमाज पढ़े, सब गलत स्टेटमेंट दाखिल कर करके हराम किस्म के बेनिफिट हुकूमत से ले रहे हैं और हम जो है बिल्कुल जो हकीकत है वही बयान करें, बहुत सब्र चाहिए इसके लिए। यह भी सब्र की एक किस्म, मुसीबत का सब्र और मासीयत का सब्र। और इमाम का आखिरी जुमला का दोनों में से दूसरा वाला सब्र ज्यादा अहम, क्योंकि पहला सब्र यूजुअली वॉलेंटियर ही नहीं होता, बेटा मर गया अब क्या करें, सब्र तो करना ही करना, कोई बदतमीज आदमी हमारे पल्ले पड़ गया क्या करे, सब्र तो करना ही, लेकिन दूसरा वाला सब्र जो है ये वॉलेंटियर ही होता। हम भी पी सकते हैं शराब, हम भी सुन सकते हैं गाने, हमारी औरत भी सर से हिजाब फेंक सकती है, ये वो मसला नहीं है कि हम बीमार पड़ गए अब क्या करें, सब्र तो करना ही करना। वो वाला जो सब्र है पहला वाला जो हमारे यहां आमतौर पर उसी को सब्र मानते हैं, वो वॉलेंटियर ही नहीं है बल्कि कंपल्सरी सब्र है तकरीबन। दूसरा सब्र असली, कोई हाथ रोकने वाला नहीं है, कोई एतराज करने वाला नहीं है, बल्कि खुश होने वाले हैं। और फिर भी हम अपने आप पे कंट्रोल करें, कहा यह गैबत इमाम में सबसे ज्यादा यह खसूसियत अपने अंदर पैदा करना हो। नजस साबिरून एक छोटा सा लफ्ज है हदीस में, लेकिन कितने बड़े बड़े पैगाम। तो जुहूर की निशानियों पे गौर करने वाले पहले ये देखें कि क्या उनमें इतना सब्र आया। आज जरा सी बात किसी को मजलिस में नागवार गुजरे, पूरे ट्विटर पूरे फेसबुक पूरे सोशल नेटवर्किंग की साइट दुनिया भर की मुगलजात से उसके खिलाफ भर जाती, क्योंकि हर आदमी आजा। ये सब ये इमाम हम देख रहे हैं। अब सवाल यह है कि सब्र कैसे आए। ये पोपाई द सेलर का स्पेनिश तो आए नहीं कि उसने एक मरतबा डिब्बा निकाला खोला एक मरतबा उंडेला और सब्र आ गए, नहीं, सब्र के लिए बहुत मशक्कत और मेहनत चाहिए होती और एक रोल मॉडल सामने होता। अब तमाम मासूमीन के नाम लिए बगैर मैं आपसे कह दूं कि 14 मासूम आपके सामने रखे जाए और कहा जाए कि सब्र का लफ्ज सुन के तुम्हारे जहन में कौन आ रहा है, शहजादी कौन है। सब्र के हवाले से बात हो रही, इल्म शिजात इबादत मुनाजरे दुश्मनों के मुकाबले में जवाब देना, ये सब अलग अलग मासूमीन। सब्र सज्जाद मशहूर है, लेकिन अगर आप क्यों देखिए तो सब्र के बाद पहला लफ्ज जो जहन में आएगा वो फातिमा आएगा। फातिमा सब्र है, सब्र फातिमा। घर में गुर्बत भी है, आठ वक्त के फाके भी। जिस घर के दरवाजे पर मलकुल मौत भी इजाजत के बगैर नहीं आता, उस घर के दरवाजे पे लकड़ियां भी हैं और दरवाजा भी जल रहा हो। देखियो बड़ा सब्र है, वरना एक इशारा, बल्कि इशारा शहजादी ने जरा सा बालों को घर के अंदर खोला था और मस्जिद नबवी की दीवार बुलंद हो गई, मदीने में जलजला आ गया। वो ताकत दिखा रही थी कि हमारा सब्र मजबूरी का नहीं है, ताकत और इख्तियार रखते हैं। रोल मॉडल है फातिमा, खाली औरतों के लिए नहीं मर्दों के लिए। यह कुरान की आयत मैंने तिलावत की थी कि कुरान मर्दों से कहता है कि बाद औरतें तुम्हारे लिए रोल मॉडल है। उसमें सबसे पहली मिसाल हमारे सामने शहजादी फातिमा की आती है, तभी मेरे पूरे अशरे पूरे अशरे इसी उनवान पर है कि इमाम जमाना की सबसे ज्यादा तैयारियां शहजादी ने करवाई। जो सब्र की जो मिसाल आपको जहरा के घर में मिलेगी,
अब इसमें बहुत सारी बातें और वाकयात अभी रह गए, वो इंशाल्लाह अपने वक्त पे होंगे। और जो एक औरत के सब्र की सबसे बड़ी खसूसियत कि वो खुद तो सब्र करे ही, शौहर पे आने वाली हर परेशानी को भी अपने आप पे लेके शौहर को आजाद कर दे या हल्का फुल्का कर दे। जो कायनात को मुश्किल कुशा, जिसने कभी किसी से कोई सवाल नहीं किया, खैबर में भी पैगंबर से ये नहीं पूछा कि मुझे भेज रहे हैं, मेरे साथ कौन जा रहा, वो एक जुमला कहता। क्योंकि ये जुमला तारीख में सिर्फ दो बार आया, और आप मेरा पहला जुमला सुनते ही समझ जाएंगे कि मैं किस मंजिल पे पहुंच गया। कब्रे फातिमा बनाने के बाद मौलाए कायनात ने, जो मुश्किल कुशाए कायनात है, जो हल्लाल मुश्किलात है, जो अंबिया और मुरसलीन की मदद कर रहा है, जो वजअल मिन लदुनका सुल्तान नसीरा, पैगंबर की दुआ का मिसदाक, वो फातिमा की कब्र पे कमर पकड़ के कह रहा है अल आन इनकसरा ज़ाहिर। तारीख में ये जुमले सिर्फ दो बार आए, पहली बार कब्र फातिमा पर पूरी दुनिया के जबानों में कमर कमर का सहारा ये एक मुहावरा, इतना फातिमा अली के लिए, यानी जो और मुख्तसर कर दू, अली सारी कायनात का मुश्किल कुशा है, फातिमा अली की मुश्किल कुशा बनी। घर में फाके आ रहे हैं, अली को खबर भी नहीं होने दे रही है, जाहिरी एतबार से इल्म गैब की बात नहीं, हर चीज अपने आप पे लेके वो मुजाहिरा इस सब। और यही वजह कि रहती दुनिया तक शहजादी कई मंजिलों पे, बहुत बड़ा जुमला कह रहा हूं वक्त नहीं समझाने, मासूमीन से भी ज्यादा हमारे लिए रोल मॉडल बनी। शायद ये भी एक वजह है कि अजीज जिसम न रसूल को मरकज तारों बनाया, न अली को मरकज तारों बनाया, वहां पर भी हम फातिमा तो वाबू हवा बालो हवा बनो। अब इतना सब्र करने वाली फातिमा अगर इतना सा जुमला कह दे कि सुब्बत अलैया मसाइब लो अन्ना, इतना सब्र करने वाली कह दे बाबा आपके बाद तो इतनी मुसीबतें आई कि अगर दिन पर ये मुसीबतें पड़ती तो दिन रात बन जाते, तो कितनी मुसीबतें हों। कि ऐसी साबिरा जो आठ वक्त का फाका किया और किसी को खबर ना होने दी, क्या जवाब दिया था, बाबा आपने रुख्सती के वक्त कहा था कि शौहर के घर में जाके कोई ऐसा मुतालिबा न करना जो वो पूरा ना कर सके। तो मैंने दिल में कहा कि पैगंबर ने तो कंडीशनल बात कही ना, जो पूरा ना कर सके, मैं घर में कोई मुतालिबा नहीं करूं। नहीं नहीं नहीं, एक मुतालिबा फातिमा ने किया पूरी जिंदगी में सिर्फ एक, वो क्या है, जब फातिमा को मदीने में मातम से रोका गया तो कहा ऐ अबुल हसन, अगर हो सके तो मदीने के बाहर मातम के लिए मुझे घर बना के दे दीजिए। ये पहली और आखिरी बार शहजादी शौहर के घर में कोई फरमाइश जाहिर की। मातम इतनी बड़ी चीज, और मातम के लिए घर का इंतजाम ये इतना अहम फरीदा, ये फातिमा जैसी साबिरा जो लोगों की हाजतें तो पूरी करती है, कभी खुद किसी से कुछ ना मांगा, मौला से मांगा तो सिर्फ एक घर मांगा। बैतुल हुजन के नाम से मौला मदीने के जन्नतुल बकी के पीछे वो घर बनाया। और यहां से आखिरी जुमला, उसके बाद मंजिल मसाए। दुनिया में साहिबान ईमान के पास दो किस्म की इबादत गाहें, एक मस्जिदें हैं, एक इमामबाड़े। मस्जिदें सारी अली की यादगार हैं, इमामबाड़े सारे फातिमा ज़हरा की यादगार। अली काबे में पैदा हुए तो काबा क़िबला बना, पहली मस्जिद कुबा अली के कदमों से बनी है, जितने जितने हिस्से में अली घूमे पैगंबर ने उसे मस्जिद बनाया, हर मस्जिद अली के कदमों की बरकत। और दुनिया में जितने भी अदा खाने, आशूर खाने, इमाम बारगाहें, हुसैनीये हैं, ये फातिमा ज़हरा की यादगार। मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेना गोया अली को मदद दे रहे हैं, और इमाम बारगाह की तामीर में हिस्सा लेना गोया ज़हरा की आप मदद कर रहे हैं, और अगर दोनों में हिस्सा ले रहे हैं तो गोया आप अली और ज़हरा के मददगार बन रहे हैं। और आज वो रात आ चुकी कि हमें उसका मातम करना जो खाली अली का बेटा ही नहीं है, वह ज़हरा का भी बेटा करार पा रहा। तो हम ये सोचें कि अली और फातिमा के वारिस
जो करबला में अपने बाजू कलम किए, अली और फातिमा के हवाले से हम क्या खिदमत कर सकते हैं। तो यहां पर एक छोटी सी दरख्वास्त आपसे एहसान भट्ट साहब करेंगे, मैं मसाइब आज वीकडे का ख्याल करते हुए जरा कम पढ़ूंगा लेकिन पढ़ूंगा भरपूर। उससे पहले एक मुख्तसर सी गुजारिश। appealing you for Muharram fund. I explained that before that our Muharram and Safar budget is about $65,000 and till now we have collected about $13,000. Some women have donated the money towards it and we are big deficit, and I'm requesting you people and appealing you people to please donate the money, and you can make the pledges now and these people will take your name and phone number and then you can pay the money tomorrow or day after tomorrow. I'll start it for myself. Although I'm a retired person, I'll start for $500, and I ask you to people that please help us to raise some money for this noble cause to do this matam and zadari for Bibi Fatima alayhi salam. Brother Ali Pirani, $1,000. This is a mega project we are doing. We are accommodating over 1,000 people. We have a tent outside, which is about 1,800 square feet tent. There's about 400 people sitting outside listening to the Majalisto in English. And there's no room in the ladies' side. Ladies are sitting in the kitchen. We have TVs everywhere so people can to have. Brother Hassan Ali, $500. JazakAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Brother Abud Mirza? $250. I can. Atif Adbi? Okay, how much? $200. After that, we $200. JazakAllah. $200 with the Banda Khuda. Yeah. Brother Adil Raza, $200. Sheikh Abbas, $500. Brother Ziyad Abbas, how much? $1,000. Brother Ziyad Abbas, maybe he can help us more a little bit. Please, Brother Ziyad Abbas. Brother Akhtar Bukhari, $200. Brother Javed Abu Zar, $200. Yeah, well, Abu Zar, $200. Banda Khuda, $500. Say salawat, please. And I'm going to give some phone numbers to the people who are listening on the internet. If they want to donate something, they can call these numbers and make a pledge, please. Number is 416-677-5909, Brother Shahab Hassan, $1,000. Mominin. Brother Siftik Kazim, $250. Banda Khuda, $150. JazakAllah. Mominin, this is, you know, we're doing this all of our best we can do to accommodate you, to facilitate this azadari. And we cannot do it, we cannot keep it up like that without your help. So you have to help us so we can carry on this azadari. Please help us. Anwar Ali Shah, $100. Brother Anwar Ali Shah, $100. Brother Naqvi, $300. Zafar Naqvi, $300. JazakAllah.
No, we need to discuss. Yeah, just. One day, $100, Zakilla. Brother Taqir, $300, Zakilla. One day, $200. Yeah, Taqir is with $300, Zakilla. The moment we have a debit and credit machine outside too. So if you want to, on the way out, you can make your payment there if you want to make a credit or debit, or you can bring a check tomorrow, whatever is convenient for you. We prefer the check than more than the cash, because the cash is hard to handle. Brother Ali has a Jafri, $500. Say a loud salawat for him, please. Muhammad, Muhammad, Ali, Muhammad. Brother Nisar Bhatt, $300. Banda Khuda, $500. Say a loud salawat, please. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Just to wake you up, Narae Hadari. Jazakallah. Kambar Raza, $500. Pandar Khuda, $500. $100, sorry. Okay. Is the name? Do a Christian right salawat, please. Okay, I read them already. Sher Abbas, 500, Zia Abbas, 1000, Shabab Hassan, 1000. Okay, Shamir Abbas, 200, Zafar Naqvi, 300, Salman Javed, 250, Yawar Abbas, 100, Sarim Naqvi, he's a young guy, probably a student, $200. Say a loud salawat for him, please. Salli ala Muhammad. Brother Hazar Abbas, $250. Zafar Rizvi, $500. Chaudhry Muhammad Hussain, the internet, $1,000. Say a loud salawat for him, please. JazakAllah. What's that again? Asad? Asad what? Asad Shah, my son-in-law. How much is that? $500, JazakAllah. Bandai Khuda, 400? Bandai Khuda, 200? Bandai Khuda, 400. Okay, we can record your number. Bandai Khuda, 1000. JazakAllah, 1000. Say salawat, please. Mominin, just to cover the Muharram expense, we have to have at least $40,000. Please try to understand that we are doing a lot of expenses and that we need that money. We need your help if you want to keep this kind of quality program. And please help us so we can be encouraged and work hard to do this azadari on the mega scale. JazakAllah, Mominin. Paper tape pen, see? Atar Nakvi, $500. Salawat, please. Brother Jafar Musvi, $500. Please record his name there. JazakAllah, Jafar. Brother Akil, $200. Sorry, didn't want to read that. Sorry. I mean, a little bit more help than just can carry the program. 100 for Fawaz Zaidi. He's another young guy. $100, JazakAllah. Allahumma salli ala. There's a lot of young people here. They're professionals. They make good money and they're sitting quite
and you, all anybody who donates money, you'll get a tax receipt, and you get after $200 donation, you get 40% back from the government, and for the first $200, you get 29% back. So if you donate $500, you'll get about $200 back from the government. Marhum Sayyid Sardar Ali Shah, $100. Mominin, if you would still, you can see us afterwards, or you can make the donation afterwards. I will start the program. Thank you very much for your cooperation, and we still need your help. Jazakallah. Hare Salawat. مدینہ منورہ کی زیارت کرنے والوں کو معلوم ہے مسجد قباء کس طرح بنی. اور ایک جملہ میں اس لیے کہہ دوں کہ شاید اگلے سال تک اس جملے کی پھر ضرورت نہ رہے کہ جتنے حصے میں میرے مولا نے اونٹ کو چلایا تھا اس کا پہلے ایک نشان تھا. اچھا قباء ہے کیا؟ سب سے پہلی مسجد اسلام کی. حتیٰ یہ کہ مدینہ کی مشہور مسجد جس میں روضہ رسول ہے وہ بعد میں بنی. تو جتنے حصے میں اونٹ چلایا تھا اس میں پہلے ایک نشانی تھی. جب کنگ فہد نے مسجد قباء کو رینوویٹ کیا اور دوبارہ بنایا وہ نشانی نکال دی. لیکن کنسٹرکشن کا کام کرنے والے میں ایک پاکستانی سول انجینئر بھی تھے. انہوں نے اس وقت بھی جو اس کا بڑا ڈوم ہے اس کے اندر ایک ہلکا سا براؤن کلر کا پتھر لگا دیا تھا تاکہ وہ نشانی بنے کہ ٹھیک یہ وہ جگہ تھی جہاں مولا اونٹ پہ بیٹھے تھے. ایک راؤنڈ لگایا تھا, یہیں آ کے وہ راؤنڈ کمپلیٹ ہوا تھا اور مولا اترے تھے. اور وہ ابھی ایک مہینے پہلے ہی ہم لوگ مسجد قباء میں کھڑے تھے. ابھی تک تو وہ نشانی باقی ہے جو بہت کم لوگوں کے علم میں ہے, اور اچھا ہے کہ کم لوگوں کے علم میں ہے. جتنا زیادہ مشہور ہوگی اتنا اس کے جلدی ختم ہونے کے امکانات. وہ علی کے قدم اور یہ بیت الاحزان شہزادی فاطمہ کے قدم. دنیا بھر کی مسجدیں بعد میں بنی, اسی مسجد کی پیروی. دنیا بھر کے امام باڑے بعد میں بنے, اسی امام باڑے کی تاثیر. اور کس کا بنایا ہوا امام باڑا؟ مولا کا. کس کے لیے بنایا گیا؟ زہرا کے لیے. کیوں بنایا گیا؟ صرف ماتم کرنے کے لیے. اور وہ زہرا کے دنیا سے گئی تو مولا الان انکسرا زہری کہے. ایک مصرے کا ایسا مرثیہ کہا کہ ہزاروں مرثیے اس پہ قربان. مگر یہ جملہ تاریخ میں ایک بار اور آیا جب میدان کربلا میں عباس کا آخری سلام آقا حسین تک پہنچا. عباس کربلا کے واحد شہید ہیں جنہوں نے گھوڑے سے گرتے ہوئے یہ نہیں کہا تھا کہ ادرکنی, میری مدد کو آئی. صرف یہ کہا تھا علیک منی السلام, آقا اس غلام کا آخری سلام لے لیجیے. عباس سے بہتر کون جانتا ہے کہ صبح سے میرا آقا کتنا تھک چکا. ادھر عباس نے کہا علیک منی السلام, ادھر حسین نے کمر پکڑ کے کہا الان انکسرا زہر. دو جملے, ایک حسین کا ایک زینب کا. یہ دو جملے فضائل عباس کی ہزاروں کتابوں پہ بھاری ہیں. حسین امام وقت ہیں, حسین امام زمانہ. عربی شاعر کا ایک واقعہ میں ہمیشہ پڑھتا ہوں تو آج بھی پڑھوں. اسدی شاعر کہتا ہے کہ میں نے جناب عباس کے حال میں ایک مرثیہ کہا. اب آج کل تو وہی جو میری مجلس کا عنوان ہے, ہر چیز میں لوگوں کو جلدی. شاعر بھی بس کلام کہہ دیتے ہیں بغیر دوبارہ اس کو ریویو کے ہوئے عوام کے سامنے آ گئے. لیکن پہلے ہمارے محتاط بزرگ مرثیہ کہیں کہ قصیدہ کہیں کہ سلام کہیں کہ نوحہ کہیں, جب تک کہ دو تین بار اس کو خود ری چیک نہ کر دیں. تو شاعر نے مرثیہ کہا, پھر دوبارہ اس مرثیہ کو دیکھا. پہلا ہی مصرع ایسا تھا کہ اس کا بدن کانپ اٹھا. میں نے آقا عباس کی فضیلت بتاتے ہوئے مولا امام مظلوم کی توہین کر دی. اسلام میں یہ حفظ مراتب ہر ایک کا ایک رتبہ ہے, اس کی بڑی اہمیت ہے, کہا یہ مرثیہ میں نہیں کہوں گا. اور وہ پہلا مصرع تھا الیوم استجار بہل خدا. الیوم قرآن نے الیوم کہا غدیر کو,
शायर ने अलियाम का आशूरे, आशूरे का दिन वो था, इस्तजारा बही अब्बास की पनाह में थे अल खुदा हिदायत का आफ्ताब हुसैन, हुसैन अब्बास की पनाह में, कहा इसमें तौहीन हुसैन है, ये मरसिया में कैसे कह सकता हूं। अगली ही रात को जब सोया, वो सोया तो आज रात को भी, लेकिन अगली रात शब जुमा थी, जब अगली रात को सोया शब जुमा में देखा मैं करबला में, खुशकिस्मत समझिए अपने आप को कि आज करबला जाना कितना आसान हो गया, पहले जिंदगी भर लोग तड़पते थे तब भी करबला नहीं पहुंच पाते थे, ख्वाब में देखा कि मैं करबला पहुंच गया, मेरे सामने आका हुसैन का हरम, तड़पते जरी की जियारत के लिए हरम में गया, एक अजीब मंजर देखा कि पूरा हरम खाली, यहां तो आम रातों में इतना मजमा होता है, शब जुमा तो अंबिया मलाइका मुरसलीन औलिया औसिया और सबसे बढ़कर अहम्मा थे, तो यहां तो तिल धरने की जगह नहीं होनी चाहिए, पूरा हरम खाली, हां खुद्दाम टहल रहे, उनसे पूछा कि आज शब जुमा है ये हरम क्यों खाली, कहा इसलिए खाली है कि खुद हुसैन ही अपनी जरी में नहीं, हुसैन अपनी जरी में नहीं, हुसैन कहां, कहा कि ये वो वक्त है कि हुसैन अपने छोटे भाई अब्बास की जियारत को जाते हैं, सारी कायनात हुसैन की जियारत को आए शबे जुमा, और हर शबे जुमा हुसैन अपनी जरी से अपने भाई अब्बास की जियारत को जाते हैं, बड़े आका के हरम से छोटे आका का हरम, आज तो खैर आमने सामने, लेकिन पहले एक रास्ता था, दौड़ के गया आका अब्बास के हरम में, कदम भी नहीं रखा कि मजमा देख के अंदाजा हुआ कि हां जो मजमा में ढूंढ रहा था वो यहां मिला, रास्ता बनता गया, जरी के सराहाने पहुंचा, अभी जियारत शुरू करना चाहता कि कहां उठा, मेरे आगे आका हुसैन खड़े हैं, अब्बास के सराहाने खड़े हो गए, अब्बास के सराहाने खड़े होके पहले तो अब्बास की वही जियारत पढ़ते हैं जो आपने करबला में पढ़ी, السلام عليك ايها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولامير المؤمنين ونعم الاخ المواصل المجاهد المحامي الصابر, زیارت پڑھ رہے ہیں یہ بڑے ادب اور احترام سے آقا حسین زیارت پڑھیں اور میں زیارت سنوں, اس سے زیادہ خوش قسمتی کیا, لیکن جیسے ہی زیارت ختم ہوئی آقا نے اس شاعر کا وہی مصرع پڑھا اور پھر اس کو ابھی دیکھا بھی نہیں ہے, नाम लेके कहा कि तूने मेरे भाई अब्बास का ये मरसिया कहने क्यों बंद कर दिया, कहा आका इसमें आपकी तौहीन है, कहा तौहीन नहीं है, तूने हकीकत बयान की है, करबला में जब तक अब्बास जिंदा था हुसैन के दिल को भी सहारा था, अब्बास हुसैन का सहारा, कायनात की तारीख में हमें ऐसा कोई जर्नेल नहीं मिला जिसने 72 की छोटी सी फौज को 30,000 के लश्कर से इस तरह लड़ाया कि फजर से लेके मगरिब का वक्त करीब आ गया, 30,000 के सामने 72 की हैसियत क्या है, लेकिन ये अब्बास जिस लश्कर के सालार, और वो भी अगर खुद अब्बास को तलवार चलाने की इजाजत मिल जाती, ये तो मशहूर है और सही मशहूर है कि अकबर शबीह रसूल है, अब्बास शबीह है अली मुर्तजा, और अली मुर्तजा कौन, उनके चेहरे को देखना ऐसा है जैसे आदम का, जैसे नूह का, जैसे इब्राहिम का, जैसे इस्माइल का, जैसे सुलेमान का, जैसे दाऊद का, तमाम अंबिया का चेहरा देखा, यही शान अब्बास के चेहरे की। लेकिन एक जुमला जरूर कहूंगा, अगर चीज की इसके हवाले से कुछ बात करना थी, लेकिन एक जुमला भी काफी, तमाम मकातिल में जहां शहीदों के कटे सर की तफसील लिखी है, अब्बास के बारे में एक लफ्ज 3 मरतबा आया, जब करबला से चला, जब कूफे के बाजार में गया, जब शाम के बाजार में गया, कि अब्बास का सर नोके नेजा पे इस तरह था कि पेशानी पर सिजदे का निशान सबसे ज्यादा नुमाया नजर आ रहा था, बनी हाशिम के हर शहजादी की पेशानी पे निशान होगा, लेकिन अब्बास के सिजदे का निशान ऐसा है कि खुसूसियत के साथ तमाम अरबाब मकातिल ने तीनों मंजिलों पर लिखा, इबादत में अब्बास की मिसाल नहीं, इल्म में अब्बास का एक लकब है जो हबीब इब्ने मुजाहिर के लिए मैंने पढ़ा, वो अब्बास का भी लकब है,
अल फकीह, दीन को समझने वाला, खूबसूरत इतने के कमरे बनी हाशिम। और अब्बास नाम भी वो नाम कि बाज़ उलमा ये बयान करते हैं कि जब अब्बास की विलादत हुई थी तो अब्बास की मां उम्मुल बनीन ने मौला से एक शिकायत की थी, और मौला इसलिए मुस्कुराए थे कि मौला को याद है कि जब मैं पैदा हुआ तो यही शिकायत मेरी मां ने रसूलुल्लाह से की थी कि जब पैगंबर आए थे खाने काबा के दरवाजे पर और बिनते असद अली को लेके बाहर आई थी तो रसूल ने चची का चेहरा देखा, कहा चची आप इतना खुश नजर नहीं आ रही। कहा कि ऐ मेरे भतीजे, जब से पैदा हुआ इस बच्चे ने आंखें तक नहीं खोली, कोई खिजा नहीं ली, 3 दिन हो गए, मां को तो परेशान होना। तो मां कंप्लेन कर रही है और रसूल मुस्कुरा रहे, और कहा कि चची इसकी वजह मैं बताता हूं, जरा इसे मेरी गोद में तो दीजिए। और इधर अली रसूल की गोद में आए, और आए भी नहीं कि आंखें खोल के पहली ज़ियारत चेहरा रिसालत की। अब पैगंबर झुके और अपनी जबान अली के लबों के करीब लाए, और अली ने एक बार दहने मुबारक खोला और पैगंबर की जबान चूसी, यह पहली ग़िज़ा थी। आज वही तारीख दोहराई जा रही है 22 हिजरी को शहर मदीना। अली आए उम्मुल बनीन के करीब, पहली औलाद उम्मुल बनीन, और वो भी बेटा, लेकिन उम्मुल बनीन खुश नजर नहीं आ रही। उम्मुल बनीन क्या बात है? कहा कि मौला मैं परेशान हूं इस बच्चे की सेहत के बारे में, जब से पैदा हुआ है ना आंखें खोली है ना कोई गिजा ली। अली मुस्कुरा के कहते उम्मुल बनीन घबराओ नहीं, मुझे इसकी वजह पता। करीब खड़ी हुई कनीज से कहा कि मेरे हुसैन को बुला के लाओ। आका हुसैन बुलाए गए, एक बार सर झुका के आए, बाबा क्या हुक्म है? कहा कि तुम्हारा बाप तुम्हें एक तोहफा देना चाहता। ये कहकर बच्चे को हुसैन की आगोश में दिया। अभी बच्चा हुसैन की आगोश में पहुंचा ही था कि आंखें खोली और पहली जियारत हुसैन के चेहरे की, और बड़ी तमन्ना थी कि आखिरी जियारत भी हुसैन ही की करूंगा। और एक बार आका हुसैन झुके, अपनी जबान बच्चे के होठों के करीब लाए, बच्चे ने अपना दहने मुबारक खोला, पहली गिजा हुसैन की जबान को चूसा। लेकिन यहां पे एक फर्क लिखा है किताबों, आंखें बेशक इसी तरह खोली जैसे अली ने रसूल की गोद में जाके आंखें खोली, जबान इसी तरह चूसी, मगर यहां जब ये बच्चा हुसैन की गोद में जा रहा था जबान बाद में चूसी, आंखें बाद में खोली, नन्ने नन्ने हाथ पहले फैला दिए थे। शायद ये पैगाम दे रहा हूं आका हाथों का नजराना तो आज ही से ले लीजिए। हुसैन ने एक बार अब्बास को जबान चुसाई, अली ने एक बार बच्चे को दोबारा गोद में लिया, एक कान में अजान कही एक कान में इकामत कही, फिर वो जुमला कहा मेरा ये वो बेटा है जिसके लिए अल्लाह का रसूल कह गया था इसका नाम अब्बास रखना। इससे पहले अली के यहां और औलादें हो चुकी, मोहम्मद हनफिया तो बहुत मशहूर, लेकिन जैसे ही अब्बास का नाम सुना, मां की खिदमत के लिए जैनब जो उसी हिजरे में मौजूद है, अब वो तड़प के आगे आती है और पहले तो बाप से तस्दीक करवाई, बाबा मेरे इसी भाई का नाम अब्बास है। जैनब ने कहा हां बेटी तेरे इसी भाई का नाम अब्बास, तो जरा एक लम्हे के लिए मेरे भाई को मेरी गोद में दीजिए। अब्बास, जैनब 20 साल बड़ी है अब्बास से, एक बार अब्बास को जैनब की गोद में लिया दिया, जैनब ने गोद में लिया, अब्बास के कानों पे मुंह रख के कुछ कहने लगा। अली मुस्कुराए, जैनब बेटी जल्दी किस बात की है, अब्बास तेरे ही पास रहेगा, तू ही अब्बास को पालेगी, जो बातें करना है भाई से बाद में कर लेना, बहुत वक्त है। तड़प के कहा बाबा मैं इस वक्त अपने भाई से कोई बात नहीं कर रही, ये भाई और बहन की गुफ्तगू नहीं है, ये एक बहुत पुरानी अमानत है जो पहुंचा रही हूं। जब अम्मा फातिमा दुनिया से जा रही थी मुझे बुलाकर कहा था जैनब तेरा एक भाई अब्बास पैदा होगा, जब अब्बास पैदा हो तो अब्बास से कहना अब्बास फातिमा तुम्हें सलाम कहती है। मैंने अम्मा का सलाम अब्बास को पहुंचाया, और वाकई
फातिमा ने सारी जिंदगी यही कहा, अब्बास मेरा बेटा है, अब्बास मेरा लाल है, हसन और हुसैन के बाद अब्बास मेरा है, मेरा लख्त जिगर है। और अजीब शख्सियत बन गई अब्बास की। करबला के मैदान में हुसैन का सहारा अब्बास है, करबला के मैदान में बच्चों के दिल की ढारस अब्बास है। देखिए मैदान करबला से बच्चे जिंदान शाम तक प्यासे गए, कैद खाने में भी प्यासे थे, लेकिन जिस तरह से करबला में बिलक बिलक के कहते हैं अल अतश अल अतश अल अतश, इस तरह बाद में नजर नहीं आएगा। क्या पानी मिल गया? नहीं, पानी तो नहीं मिला, वरना उम्मे हबीबा के घर के सामने सकीना पानी ना मांगती, वरना जिंदाने शाम में ज़ैनब बैठ के नमाज नहीं पढ़ती। तो बच्चों ने पानी की शिकायत क्यों खत्म कर दी? पानी उस वक्त तक मांगा जब तक अब्बास जिंदा थे। जब फुरात के किनारे अब्बास का आलम ठंडा हो गया, अब बच्चों ने आलतश नहीं कहा, अरे पानी लाने वाला न रहा तो पानी की फरियाद किससे करे। माँ उम्मुल बनीन का यकीन अब्बास है, जब तक मेरा बाप जिंदा है कोई मेरे आका को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। लेकिन सबसे बढ़कर सुनिए, बच्चों के दिल का सहारा बाप, हुसैन की कमर का सहारा बाप, माँ उम्मुल बनीन के दिल का यकीन अब्बास। मगर सबसे बढ़कर शब आशूर आखिर में, आखिरी मरहले में अब्बास अपने खेमे में तलवार को सैकल कर रहे, एक बार देखा मेरी बड़ी बहन ज़ैनब कुबरा मेरे खेमे में दाखिल हुई। अरे घबरा के अब्बास अपनी जगह से खड़े हो गए और हाथ जोड़कर कहा, शहजादी अल्लाह एक बार फिर आपको करबला की खेमागाह में ले जाए, जहां बीवियों के खेमे हैं, सबसे शुरू में पहला खेमा अब्बास का है। ज़ैनब दरमियान में खेमे से निकल के आई, अब्बास घबरा के खड़े हो गए। शहजादी आपने क्यों जहमत की, गुलाम को बुला लिया होता? ज़ैनब ने कहा, अब्बास तुम मेरे भाई हो, बहन भाई के घर में आई तो ताज्जुब क्या है, लेकिन अब्बास मैं इसलिए आई हूं, ज़ैदी साहब ये रिवायत पढ़ते, अब्बास मैं इसलिए आई कि अभी सारी बीवियां जमा होकर मेरे पास आई और सबने कहा, शहजादी मुश्किल कुशा की बेटी, हमें कल और कोई फिक्र नहीं है, सिर्फ अपनी चादर और अपने हिजाब का ख्याल। अब्बास मैंने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया, ना हां कहा है ना कहा, क्योंकि मेरा जवाब तुम्हारे जवाब पर है। अब्बास ने हाथ जोड़े का, शहजादी जब तक आपका गुलाम अब्बास जिंदा है, हर बीबी की चादर सलामत है, हर बीबी का हिजाब महफूज। और इतना यकीन है ज़ैनब को, अब्बास ने कहा जब तक अब्बास जिंदा, इतना यकीन है ज़ैनब को कि अब्बास को तो कोई नहीं मार सकता। तो वापस गई खेमे में और एक मर्तबा का, बीबियों अली की बेटी तुमसे वादा करती है, कल तुम्हारी चादरें सलामत रहेंगी, कल तुम्हारे पर्दे सलामत रहेंगे, मगर शबे आशूर जो वादा किया, यही वादा ज़ैनब ने असरे आशूर वापस भी ले लिया। कब वापस लिया? जब मैदान करबला का वक्त आ गया कि सुबहों से लेकर शाम तक जब कोई शहीद मैदान में मुजाहिद जाता, हर बार अब्बास तड़प के आते, आका पहले मुझे जाने दीजिए, आका पहले मुझे जाने दीजिए। खास तौर पर जब जवानाने बनी हाशिम जाने लगे, औनो मोहम्मद गए अब्बास तड़प के आए, कासिम गए अब्बास तड़प के आए, अकबर गए अब्बास तड़प के आए, आका ये मेरी गोद के खेले हुए, आका इनको मैंने तरबियत दी है, मुझसे ये लाशें नहीं उठाए जा रहे, आका पहले मुझे जाने दे। और हर बार हुसैन एक जवाब देते, अब्बास तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो, तुम्हें कैसे भेजूं? यहां तक के सेपहर का वो वक्त आ गया कि अब जो अब्बास आए, आका अब तो मुझे जाने की इजाजत दे दीजिए। हुसैन ने कहा तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो, अब्बास ने तड़प के कहा लेकिन आका वो लश्कर रहा कहां जिसका मैं अलमदार, मेरे प्यासे सिपाही कौसर के किनारे मेरा इंतजार कर रहे होंगे। हुसैन ने कहा अब्बास तुम मेरे बाबा की निशानी, मैं तुम्हें इजाजत नहीं दे सकता। अब्बास बहस नहीं करते, हुक्म इमाम आ गया, खामोशी से खेमे में आए, लेकिन बहुत परेशान। इधर अब्बास अपने खेमे में आए, वही खेमा गाह का पहला खेमा, नन्नी सकीना चचा के खेमे में दाखिल हुई। कहा चचा अभी ये सारे छोटे छोटे बच्चे मेरे पास आए और आकर कहा मुश्किल कुशा की पोती प्यास बहुत बढ़ गई है, कलेजा फुनक रहा है, बर्दाश्त नहीं हो रहा, कहीं से हमें पानी नहीं दिलवा सकती? चचा अब्बास मैंने सब बच्चों से वादा कर लिया, मैंने कहा कि पानी आएगा मैं तुम्हारी प्यास बुझाऊंगी, और अब्बास चचा अब्बास ये वादा मैंने आपके सहारे किया। चचा क्या आप पानी नहीं ला सकते?
और अब्बास दिल की कली खिल उठी, एक बार तड़प के कहा, सकीना तेरा चचा जाने को तैयार है लेकिन आका इजाजत नहीं देता। अरे सकीना ने बड़े नाज से कहा, बाबा ने आज तक मेरी कोई बात नहीं टाली, आइए मेरे साथ, मैं आपकी सिफारिश करती हूँ। आज सकीना अब्बास की सिफारिशी बन के चली, हुसैन के खेमे में गई। हुसैन इमाम वक्त है, कुछ कहने की जरूरत नहीं, समझ गए। कहा सकीना मैं समझ गया तू क्यों आ रही है, अब्बास मैं समझ गया सकीना को क्यों ला रहा है। सकीना ने कहा अब मैं तुझे नहीं रोकता, लेकिन सकीना बेटी अभी तो चचा की सिफारिश कर रही है, बाद में यही चचा बहुत याद आएगा, जब तमाचे लग रहे होंगे, जब कोड़े पड़ रहे होंगे, यही चचा बहुत याद आएगा। और अब्बास जल्दी से घोड़े पे सवार हुए कि कहीं आका हुक्म वापस न ले ले। अभी फुरात की जानिब जाना चाहते हैं, हुसैन की आवाज आई, अब्बास कहां चले? घबरा गए अब्बास, वापस तो नहीं बुलाया जा रहा। कहा कि आका आप ही ने तो इजाजत दी है। कहा अब्बास खाली मुझसे इजाजत नहीं लेना है, तुम्हें जैनब से भी जाके इजाजत लेके आना है। जरा सोचिए, 55 बरस की बूढ़ी बहन, 34 साल का जवान भाई जिसे गोदों में पाला है बच्चों की तरह से, और वो जाके खड़ा हो जाए बहन के सामने और सर झुका के कहे, शहजादी अब अपने अब्बास को भी मरने की इजाजत दीजिए। जैनब ने सर से पैर तक अब्बास को देखा। अब्बास जब मुझे बाबा याद आता था तो मैं तेरा चेहरा देख लिया करती, अब जैनब अपने बाप की जियारत कैसे करे? लेकिन जाओ जाओ नाना के दीन पे जा, हर शय कुर्बान कर दिया, अब्बास मैंने तुझे भी कुर्बान किया। हाँ एक बात सुनते जा, मैं बाबा के पास शहर कूफा में बैठी, बाबा की निगाह मेरे बाजुओं पे पड़ी, मेरा बाबा रोने लगा। मैंने घबरा के कहा बाबा खैरियत तो है, बेटियों को देखकर तो बाप और ज्यादा जिंदगी बढ़ जाती है, आप मेरे बाजू देख के रो रहे? का जैनब जिस शहर में आज शहजादी बन के आई है, यही शहर है जहां एक दिन इस तरह आएगी कि सर पे चादर नहीं होगी, बाजुओं में रस्सियां होंगी, कैदी बना के बाजारों में लाई जाएगी, वादा कर बद्दुआ नहीं करेगी। अब बात मैंने बाबा से वादा तो कर ली, मगर दिल में कभी यह ख्याल आया, जिस बहन का एक भाई हो कोई आंख उठा के नहीं देखता, मैं तो 12 भाइयों की बहन और अब्बास से जरी जैसा मेरा भाई। लेकिन अब्बास आज जब तुम मेरे पास आए, अब मुझे पता चल गया वो वक्त आ गया जिसकी खबर बाबा ने दी है। अब तुम नहीं जा रहे, जैनब की चादर भी जा रही, अब तुम नहीं जा रहे, जैनब के बाजुओं में रस्सियां भी बंध रही है, अब तुम नहीं जा रहे, जैनब कैदी भी बन रही है। लेकिन जाओ खुदा हाफिज। और अब्बास चले, आका ने पाबंदी लगाई, अब्बास तलवार लेके नहीं जाना है, सिर्फ नैजा और मश्क लेके जाना। फिजा खेमे के दरवाजे पे आके खड़ी हुई। अब अब्बास चले, उधर 30,000 का लश्कर आ गया। उमर साद ने कहा खबरदार अब्बास को फुरात तक न पहुंचने देना, पानी ले लिया तो गजब हो जाएगा। और अब्बास किस तरह से लश्कर को चीरते हुए जा रहे हैं। फिजा ने दर खेमा से एक अजीब जुमला कहा, शहजादी जैनब जब मैं आपको बताया करती थी ना कि आपका बाबा ओहद में कैसे लड़ता था, खंदक में तलवार कैसे चढ़ाई, खैबर का जिहाद किस तरह से फतह किया, तो आप मुझसे कहती थी ना अम्मा फिजा काश मैं उस वक्त मैदान में होती और अपने बाबा का जिहाद देखती। आइए दर खेमा पर आके अब्बास का जिहाद देखें, ये अब्बास जिहाद नहीं कर रहे, ये मौला हैदर कर्रार खैबर के किले को फतह कर रहे। उसी शान से चल फुरात तक पहुंचे और एक बार पानी मस्त भर के वापस आए। अब इतना लश्कर, इतना फासला, बच्चे सकीना ने बच्चों को पहले से आवाज दी, बच्चों कूजे लेके दरे खेमा पर आ जाओ, मेरे बाबा ने जो वादा, मेरे चचा ने जो वादा आज तक किया है, हर वादा पूरा किया है, पानी आ रहा होगा। जब तक अब्बास नजर आए, बच्चे अब्बास को देखते रहे, अब अब्बास नजर नहीं आ रहा, अब आलम नजर आ रहा है, आलम चल रहा है, आलम फुरात तक गया, बच्चों ने देखा आलम वापिस आया, बस सारे बच्चे खुश हुए। सकीना ने कहा बच्चों जल्दी से कूदे संभालो, देखो आलम नहीं आ रहा, मेरा चचा पानी लेके आ रहा है। आलम आगे बढ़ा, आगे बढ़ा, एक बार
बच्चियों की निगाह पड़ी, अलम दाई तरफ झुका झुका झुका, ऐसा लगा जैसे गिरने वाला है। सारे बच्चे घबरा गए। सकीना ने कहा, मेरे बाबा मेरे चचा की खैर। अलम समल गया, अलम समल गया और आगे बढ़ा और आगे बढ़ा। बच्चियों ने देखा, अब अलम बाई तरफ झुका, ऐसा लगा अलम गिरने वाला, अलम गिरने वाला, लेकिन अलम संभला। एक बार सकीना और परेशान हुई, देखा अलम और आगे बढ़ा, सकीना खुश हो गई। बच्चों देखो अलम कितना करीब आ गया है, पानी आ रहा है, लेकिन एक मर्तबा देखा अलम जमीन करबला की जानिब झुका और अब्बास की आवाज आई, आका मेरा आखिरी सलाम लीजिए। बच्चों ने पानी के कूजे फेंके, सकीना जमीन करबला में गिर गई। चचा मुझे पानी नहीं चाहिए, वापिस आ जा, सकीना को पानी नहीं चाहिए। और उधर हुसैन आगे बढ़े आगे बढ़े, फुरात के करीब पहुंचे। तारीखों में लिखा है कि हुसैन का घोड़ा रुका, हुसैन ने देखा अब्बास का बायां बाजू कटा हुआ है। आगे बढ़े, फिर घोड़ा रुका, हुसैन ने देखा दायां बाजू कटा है। फिर आगे बढ़े और वहां पहुंचे जा अब्बास, जमीन करबला पे एड़ियां रगड़ रहा। ये जुमला मैंने क्यों पढ़ा? होना तो उल्टा चाहिए था ना, पहले अब्बास नजर आते, फिर उल्टा हाथ, फिर सीधा हाथ। नहीं, अब्बास के जब दोनों बाजू कटे, उसके बाद जैसे ही मशके सकीना छिदी, अब्बास फिर मुड़े फुरात की जाने, मुझे फुरात से पानी भर के लाना है। अल्लाह, शेरे खुदा का शेर, दायां बाजू कट गया, बायां बाजू कट गया, अलम गिर गया, मश्क में छेद हो गया, मगर अब्बास फिर पलटे और खासा चले फुरात की जाने। हुसैन अब्बास की सराहने गए। एक बार जमीन करबला पे मेरा आका बैठ गया, अब्बास के सर को गोद में लिया। अब्बास ने जैसे ही महसूस किया, कहा आका आका, एक आखिरी तमन्ना मेरी पूरी कर दीजिए। जब पैदा हुआ तो पहली जियारत आपके चेहरे की, आज आखिरी जियारत भी आपकी करना चाहता हूं, लेकिन क्या करूं, एक आंख में तीर है, दूसरी आंख में जमा हुआ खून है। आका, अगर मेरे हाथ होते तो ये खून खुद साफ कर लेता, बस जरा ये खून साफ कर दीजिए। हुसैन ने रोते हुए अबा उठाई, अब्बास की बाई आंख से खून साफ किया। अब्बास ने आंख खोली, आखिरी जियारत हुसैन की। बाज उलमा यहां कहते हैं कि हुसैन ने कहा, अब्बास मैंने तो तुम्हारी आखिरी तमन्ना पूरी कर दी ना, अब तुम भी मेरी तमन्ना पूरी करो। जब सुना है तुम्हारी जबान से आका का लफ्ज़ सुना है, जब मुझे पुकारा है आका कह के पुकारा, बड़ी तमन्ना है कभी तुम मुझे भाई तो कह लो, एक बार मुझे भाई कह के आवाज दो। ये हुसैन की तमन्ना। अब्बास ने हुसैन को देख के भाई कहा। अब्बास दुनिया से रुखसत हुए। हुसैन ने अलम उठाया, खेमा गा के सहन में आए, अलम लेके सहन में खड़े हुए और आवाज दी, ऐ ज़ैनब जरा बाहर तो आना, मेरा अब्बास मारा गया है, अब मैं जा रहा हूँ, अलम तेरे हवाले है। ज़ैनब ने कहा, भैया जरा ठहर जा, मैं अभी आती हूँ। ये कह के ज़ैनब सैदानियों के बीच में गई, आवाज दी, ऐ कुलसूम, ऐ रुकैया, ऐ रबाब, ऐ लैला, ऐ फरवा, जरा यहाँ तो आना। सारी बीवियां, शहजादी क्या बात है? कहा, मैंने कल रात को वादा किया था ना, तुम्हारा हिजाब बाकी है, अली की बेटी अपना वादा वापस ले रही है, जिस अब्बास के सहारे वादा किया। अरे मेरा वो अब्बास मारा गया, बीबियों अलम आ गया, अलमदार ना आया, यहाँ भी अलम आ रहा है, अपनी अपनी जगह से खड़े हो। वाह अब्बासा, शहजादी ज़ैनब अपने अब्बास का पुरसा हम गुलाम और का।